A very happy morning to Honorable Chairman BOG, Professor Janak Pandey, all guests, faculty members and participants. I am Darshan Kumar, a second year student of Mechanical Engineering Department at Gaya College of Engineering, Gaya. I welcome you all in this event. Today we have assembled here to start the induction program for the newly admitted student of Gaya College of Engineering, Gaya, Government Engineering College, Jahanabad, and Government Engineering College, Arwal. Before we start the program, I would like to invite Principal Sir, Professor G.N. Sharma, and other faculty members of Gaya College of Engineering, Gaya, Government Engineering College, Jahanabad, and Government Engineering College, Arwal, for the lamp lightning ceremony. Please, sir. Darshan, please go forward. Thank you very much, sir. Now I am going to invite respected Jahir Abbas, sir, Assistant Professor, Government Engineering College, Arwal, for his speech about the college. Hello, good morning to all. So I Jahir Abbas, Assistant Professor of Physics from Government Engineering College, Jahanabad, welcome you all in this induction program. And this induction program will run for about a week, in which you will get chance to interact with many distinguished personalities of our society, and will listen their wonderful idea to improve the quality of your academic as well general living. Of course, they will round about the very fundamental idea of honesty and of freedom. So I next want to introduce you about the campus and the college running inside this campus of Government College of Engineering, Gaya. The campus of Gaya College of Engineering spreads in more than 80 acres of green land towards east of River Falgu and about 15 kilometers from the Gaya town to, in the direction of probably northeast, I think. So you'll find here a diverse range of flora and fauna and peaceful environment, which will make you to breathe more, concentrate, think deep and act beautifully. The green plantation, big playgrounds, and clean surrounding will make your study joyful. So, now I want to introduce about the branches and the departments in these colleges through a bird eye view. So there are three colleges, GCE Gaya, GEC Jahanabad, and GEC Arwal, currently running in this campus of Government College of Engineering, Gaya. The
Last two colleges are newly established along with a few more colleges by Government of Bihar to make sound in technical education of Bihar and contribute in nation building and impress globally. So Gaya College of Engineering is one of the premier technical institute in Bihar. It is a TEQIP, Technical Education Quality Improvement Program facilitated institute. There are a total of four branches. They are civil engineering, mechanical engineering, electrical and electronics engineering, computer science engineering, with their respective departments along with Department of Science and Humanities. So the annual intake of students is 60 in each branch through entrance test by BCECE board. Likewise, in Government Engineering College, Jehanabad, there are three branches, and they are civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, with intake of 120, 60, and 60 respectively. Again, in Government Engineering College, Arwal, there are three branches. They are civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, with annual intake of 60, 60, and 120 students per annum. So we'll take a benefit, enjoy your living, learning, develop your skill through various facilities provided here like computer center, central library, hostels, sports facilities, digital resources, bank, Wi-Fi, etc. You will raise your knowledge by interacting with the faculty members who are very well qualified, efficient, dedicated towards the concern of yours and institute itself. We are ready to help you 24/7 throughout your span in this campus as well outside this campus. So I want to take a few names with whom you find your journey of learning will be enjoyable, and they are, I just taking some name of our institute. So they are Professor Bikram Kumar. He's from IIT Roorkee. And Professor Ranjit Kumar Chaudhary, CBK Jadhav, Professor Aslam, they all are from civil engineering department. From electrical and electronics department, Professor Miral Ranjan, Shashank Tripathi, Jitendra Kumar, Ajit Kumar, Sanjeev Ranjan. And from computer science department, Professor Ritesh Kumar, Muhammad Aknan, Kehkasha Kosher, Professor Rajesh Kumar. In the last, I want to take a few names from the Department of Science and Humanities, and they are Professor Girja Nandan, Professor Ajit Kumar, Dr. Deepak Kumar Ambast, which is a postdoctoral fellow from Israel, Dr. Biplav Goswami, who is also a postdoctoral fellow from Germany, Professor Amul Bute. And the list go along of such expert teachers. I just want to say this, I have taken these names to say that our teachers are really well qualified and distinguished. If I miss a few names of the teachers, it is for your curiosity, and you find them even more wonderful professors. At the end, I want to say a few words about our principal, sir, Dr. P.C. Gupta. He's a really noble person dedicated towards concern of the students as well teachers. With these words, I want to stop here and welcome you all once more time in this campus of Government College Engineering, Gaya. Thank you. Thank you, every students. Thank you so much, sir, for giving us the knowledge about the college. With these words, I am going to hand over this session to Sanjeet Kumar. Sanjeet? Mr. Dasi Kumar. I invite Dr. Deepak Kumar Ambas, sir, coordinator of the student induction program, for his speech about the student induction program 2021. Please, Deepak, sir. Thank you very much, Sanjeet, for giving me the opportunity to introduce the theme of the program. Honorable Chairman, BOG, Gaya College of Engineering, respected Principal,
Gaya College of Engineering, respected resource persons for this program, all the present dignitaries, dear colleagues, and participants. Engineering colleges were established to train graduates in their respective branch of study, have a holistic outlook towards life, and have a desire to work for national needs and beyond. The graduating students must have excellent knowledge and skills in the area of his study. However, he must also have broad understanding of society and relationships. Character needs to be nurtured as an essential quality by which he would understand and fulfill his responsibility as an engineer, a citizen, and a human being. Besides the above, several meta skills and underlying values are needed. There is a mad rush for engineering today. Without the student determining for himself his interest and his goals, this is a major factor in the current state of demotivation that exists among UG students towards study. The success of gaining admission into a desired institution, but failure in getting the desired branch with peer pressure generating its own problem, leads to a peer environment that is demotivating and coercive. For some, the start of hostel life without close parental supervision at the same time further worsen it with a poor daily routine. The come out of this situation, a multi-prolonged approach is needed. One will have to work closely with the newly joined students in making them feel comfortable, allow them to explore their academic interests and activities, reduce competition, and make them work for excellence, promote bonding within them, build relationships between teacher and students, give a broader view of life, and build character. When new students enter an institution, they also come with diverse thoughts, background, and preparations. They come into a new unfamiliar environment, and many of them have little knowledge of a university or college. An important task, therefore, is to welcome the new students to higher education and prepare them for their new role. Transition from school to university life is one of the most challenging events in a student life. A student induction is designed to help in the whole process. Purpose of the student induction program is to help new students adjust and feel comfortable in the new environment, inculcate in them the ethos and culture of the institution, help them build bonds with other students and faculty members, and expose them to a sense of larger purpose and self-exploration. The term induction is generally used to describe the whole process whereby the incumbents adjust to or assimilate to their new roles and environment. In other words, it is a well-planned event to educate the new entrants about the environment in a particular institution and connect them with the people in it. With the above purpose and objective, we are organizing the student induction program from 22nd to 27th of February 2021. In this event, we will have several motivational talks by the respective subject experts, along with many awareness level talks by the faculty members of our college. I hope this event will be beneficial for the students with its objective. Thank you very much. Thank you so much for your motivating words. Now, I kindly request the permission from Honorable Chairman, UOG Professor Janak Pandey sir, to begin the Student Induction Program 2021. मैं बोलना शुरू करूं उसके पहले आप स्पष्ट करें कि इसमें जो पार्टिसिपेंट हैं उनकी संख्या 259 दिखाई दे रही है, यही है ना? करेक्ट, 260? यस सर, यस। अच्छी बात है, वो बदलते रहेगा जी, जी। और कितने लोगों को इंडक्शन प्रोग्राम में आना था? सर, वी हैव 240 फॉर गया कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग। हाँ,
and 150 for Jahanabad College. ये 400 हुआ, हाँ, और एंड 59 फॉर अरवल कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग सर. चलिए 460 हुआ. यस सर. ये तीन कॉलेज के लोग थे. यस सर. हाँ, तो आपकी अटेंडेंस पुअर है. आप इस पर लोगों को सचेत करें कि वे कार्यक्रम को सुने, नहीं तो आपका उद्देश्य पूरा नहीं होगा. ओके सर. जी सर. हाँ, इसीलिए मैंने आपका ध्यान दिया. और आपके हॉल में सिर्फ प्रोफेसर शर्मा जी दिखाई दे रहे हैं, प्रिंसिपल साहब नहीं है अभी. जी सर, आज वो नहीं है, किसी विशेष काम की वजह से सर. नहीं, कॉलेज है, नहीं. कोई बात नहीं. शर्मा जी आपके वरिष्ठ शिक्षक हैं. दूसरी बात ये बताएं, आपके बच्चे इंग्लिश में समझ पाएंगे या मैं हिंदी में बोलूं? ठीक है, चलिए अब ये प्रक्रिया समाप्त करें. हाँ, ठीक है, बहुत अच्छा. जो स्क्रीन है उस पर मेरा स्लाइड दिखाएंगे. प्रोफेसर जीएन शर्मा जी. शर्मा जी, हाँ ठीक है, आवाज पहुंच रही है मेरी. प्रोफेसर जीएन शर्मा जी, जो आज आपके इंचार्ज प्रचार्ज हैं, और प्रोफेसर पीसी गुप्ता जी जो आपके अस्थाई प्रचार्ज हैं, किसी कार्यवश कैंपस में उपस्थित नहीं है. डॉक्टर दीपक जो इस कार्यक्रम को जिन्होंने आयोजित किया है. सभी फैकल्टी के सदस्यगण, हमारे महाविद्यालय के सीनियर छात्रगण, और जो नए एडमिशन हमारे विद्यार्थी इन तीनों महाविद्यालयों में लिए हैं इंजीनियरिंग कॉलेज के, प्यारे विद्यार्थीगण, आप सभी का इस कार्यक्रम में कि मैं उपस्थित होने के लिए मैं आभार प्रकट करता हूं. मुझे आपने निमंत्रित किया और मैं अपनी कुछ विचारों को आपके सामने रखना चाहूँगा. आप में से अधिकांश लोग की जो आयु है वह 15 से 24 वर्ष की आयु में हैं. आप इस आयु वर्ग में, इस एज ग्रुप में दुनिया की सबसे बड़ी जनसंख्या है, और कम से कम भारतवर्ष में तो जो जनसंख्या है वो बहुत ही बड़ी जनसंख्या है. भारतवर्ष में यह आबादी जो है वो इसकी 25 वर्ष आंकड़ा है, उस आंकड़े के मुताबिक 13 से 35 वर्ष की आयु में 40% जनसंख्या है. और भारत का जो मध्यान, जिसको मीडियन कहते हैं, मीडियन एज जो है जनसंख्या का, वो 25% है. मतलब हमारे देश में 50% जनसंख्या के लोग जो हैं वे 25 वर्ष से कम के हैं. हमारे जो छात्र हैं वे इसी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं. तो यदि देश का हम भविष्य देखना चाहें, देश का भविष्य आपके हाथ में है. जो भी देश का निर्माण होना है, जो भी देश की दशा और दिशा बननी है, वो आप ही की क्षमता पर आधारित है.
दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा कि आप सभी विद्यार्थी एक विशिष्ट व्यक्ति हैं। आपका राज्य के उच्च स्तरीय इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला हुआ है, वह भी प्रतियोगिता के माध्यम से। यह दर्शाता है कि आप में ऊर्जा है, आप में क्षमता है और आपने यह एडमिशन जो प्राप्त किया है वह एडमिशन आपकी योग्यता के आधार पर मिला है। लेकिन एडमिशन होना ही पर्याप्त अब नहीं है, इस अवसर को आपको लाभ उठाना है। इस अवसर से आपको अपने को आगे सक्षम बनाने के लिए, अपना विकास करने के लिए हर तरह से आगे बढ़ते जाना है। और महाविद्यालय गया कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, जहानाबाद और अरवल, ये तीनों विद्यालय आपको उच्च स्तरीय शिक्षा का अवसर प्रदान करने की क्षमता रखते हैं। आप प्रयास करेंगे जो उच्च स्तरीय हमारे यहाँ प्रोफेसर लोग हैं, संकाय के सदस्य लोग हैं, उनका आप उनके मार्गदर्शन में आप अपने को आगे बढ़ाने में सक्षम हो पाएंगे, यही हमारी शुभकामना है। और इसी उद्देश्य से आप इस कार्यक्रम से भी जुड़ रहे हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको मानसिक रूप से और हर तरह से तैयार करना चाहेंगे कि आप जो इंजीनियरिंग एजुकेशन है उसका स्तरीय लाभ आप उठा सकें। मैं आपको कुछ स्लाइड भी दिखाता चलूंगा और ये स्लाइड इसी बात को दर्शाता है कि जो नेशन बिल्डिंग में यूथ की भूमिका क्या है, खास करके 13 से 35 वर्ष की आयु वर्ग में, जो जैसा मैंने पहले बताया 40% की जनसंख्या है और देश की आधी आबादी जो है वो 25 वर्ष से कम आयु की है। देश का भविष्य, और ये भविष्य आपके लिए भी है, हम सभी के लिए है, आप ही के क्षमता के विकास पर निर्भर करता है। और यह एक आपको अवसर मिला है, आपके पीछे हजारों विद्यार्थी पीछे रह गए, आप उनसे उभर करके आए हैं और आपका इंजीनियरिंग एजुकेशन इस माध्यम से होने जा रहा है। अगला दिखाइए स्लाइड। अगला स्लाइड, अगली स्लाइड दिखाइए। ये बृहत जनसंख्या का रूप है। अगला दिखाइए, ये देखें किस तरह से लाइन के माध्यम से बताया गया है कि युवाओं की स्थिति क्या है। हर जगह इस लाइन में है, इस लाइन में आप पीछे रह जाएंगे यदि आप क्षमता का विकास नहीं करेंगे। यदि आप अच्छे इंजीनियर नहीं बनेंगे तो आप इस पंक्ति में पीछे होंगे, यदि आप अच्छे इंजीनियर होंगे तो इस पंक्ति में आपका स्थान आगे होगा। अगली स्लाइड, ये देखिए एक बैलेंसिंग है, एक और क्वालिटी एजुकेशन और स्किल है और दूसरी और क्वांटिटी है। तो हम तो देख रहे हैं कि जो यूथ हैं, जो वर्कफोर्स है, उनकी संख्या बहुत बड़ी है और ये बैलेंस सही होना है क्वालिटी एजुकेशन के द्वारा, क्वालिटी स्किल के द्वारा।
आपको ये अवसर मिला है कि इस बैलेंस को बराबर पर रखें। यूथ वर्कफोर्स बड़ा है लेकिन उनका एजुकेशन और स्किल भी बहुत बड़ा है। यही आपका उद्देश्य होना चाहिए कि किस तरह से आप अपनी क्षमता का विकास करें और आगे की ओर देश को राष्ट्र को बढ़ाने में आप सहयोग करें। आपका एजुकेशन आपको तो विकसित करेगा ही, आपके परिवार माता पिता के लिए सहायक होगा, लेकिन सबसे बड़ा सहायक होगा कि आप देश की उत्पादकता नेशनल प्रोडक्टिविटी में आपका सहयोग होगा। तो अभी जो अवसर है यह अवसर व्यक्तिगत रूप से, पारिवारिक रूप से, सामाजिक रूप से और राष्ट्रीय रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसकी प्राप्ति के लिए आपको आगे प्रयास करना है, इस अवसर का पूर्ण लाभ उठाना है। अगला स्लाइड दिखाइए। डेवलपमेंट ऑफ कॉम्पिटेंसीज का अर्थ होता है क्षमता। हम अपनी क्षमताओं का विकास करें। क्षमताओं पर अभी आगे भी चर्चा होगी। क्षमता हमारी बौद्धिक क्षमता एक पक्ष है, हम में सामाजिक गुणों की क्षमता हो ताकि हम समाज में अभियोजित हो सकें, वो एक क्षमता है, और हम किस तरह से लोगों के साथ व्यवहार करें यह क्षमता है। तो इन सभी क्षमताओं का विकास होना चाहिए। तो जब आप एक अभियंता महाविद्यालय में हैं तो एक ओर तो आप विषय में आगे बढ़ेंगे, जो विषय है उसे आप उसमें अपनी दक्षता बढ़ाएंगे, साथ साथ आप कुछ जीवन जीने के तरीकों को भी सीखेंगे, लाइफ स्किल, समाज में कैसे अपना व्यवहार करना चाहिए, कैसा व्यवहार महाविद्यालय में आपस में मित्रों के साथ, और कैसा व्यवहार आपको शिक्षकों के साथ, ये सब भी आपको सीखने का यहाँ अवसर है। साथ ही साथ सॉफ्ट स्किल, कैसे बोलना चाहिए। आपने देखा शुरू में आपके दो सीनियर्स ने ही इस कार्यक्रम को शुरू किया, दर्शन कुमार ने और संजीव कुमार ने। दर्शन कुमार और संजीव कुमार ने बड़ी ही दक्षता के साथ आपका स्वागत किया और इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने की जो प्रक्रिया है उसका शुरुआत किया। आपको भी इन्हीं को आदर्श मानना चाहिए। किनको? दर्शन कुमार और संजीव कुमार को, कि हम भी इन्हीं की तरह कार्यक्रम कोई करा सकेंगे, अपनी बातों को रख सकेंगे। तो ये सॉफ्ट स्किल है। फिर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपनी जिम्मेवारियों को समझना। आप अपनी जिम्मेवारी समझें, आपकी अपनी दिनचर्या है, अपने शारीरिक क्षमता का विकास की जिम्मेवारी समझें, सामाजिक रूप से आपको अपने को किस तरह से दूसरों के साथ व्यवहार करना है वह जिम्मेवारी समझें, महाविद्यालय में अपनी जिम्मेवारी समझें। क्लास कक्षा में जाते हैं वहाँ हम दीवा स्वप्न में नहीं रहते बल्कि हम ध्यान से सुनते हैं, फिर जो इंस्ट्रक्शन मिलता है उसको ग्रहण करते हैं, उसी के अनुरूप हम अपनी पढ़ाई और तैयारी करते हैं, यह भी जिम्मेवारी का बोध होना जरूरी है। तो विभिन्न क्षमताओं के विकास के लिए लाइफ स्किल, सॉफ्ट स्किल और रिस्पॉन्सिबिलिटीज का होना जरूरी है। अगला दिखाएं आप। अब मैं कुछ आपको मनोविज्ञान पढ़ाना चाहूँगा, साइकोलॉजी ऑफ सेल्फ। सेल्फ का अर्थ होता है स्वयं, मैं। सेल्फ का अर्थ होता है कि आप खुद अपने को जानें,
थोड़े देर रुक करके आपको सोचना चाहिए कि मैं कौन हूं, मेरी क्षमता क्या है, मैं अमुक माता पिता का की संतान हूं, अमुक परिवार से हूं, अमुक गांव से हूं, अमुक जगह हमारी शिक्षा हुई, हम यहाँ पर परिश्रम कर अपने विद्यालय शिक्षा में अच्छा किए तो अब हम एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र हैं, ठीक है। तो आप अपने को जानना ये बहुत ही जरूरी होती है। यदि आप अपने को जानते हैं तभी आप अपनी क्षमता के प्रति भी सजग होंगे। साथ ही आपको ये जानना है कि हम किस ओर प्रेरित हैं, दिन भर हम किस चीज के बारे में ज्यादा सजग रहते हैं, मोटिवेशन, मेरा मोटिवेशन किधर है। आपको लगेगा कि अरे मेरा ध्यान पढ़ाई की ओर है और जो कक्षा में काम मिलता है उसको पूरा करने की ओर है, या हम कुछ दूसरी चीजों में हमारा ध्यान जा रहा है और उसी दिशा में हम प्रेरित हो रहे हैं। तो आपको अपने मोटिवेशन को, अपनी सारी प्रेरणा को संग्रहित करके उसे एक शक्ति के रूप में विकसित करना है, जिससे आपका कॉग्निशन, ज्ञान, एफेक्ट, आपका भावनात्मक एक तरह की परिपक्वता आप में आए और आपको अपनी पहचान बने कि मैं एक सक्षम व्यक्ति हूं और इस कार्य में प्रयासरत हूं। सेल्फ के आत्मबोध के साथ एक दूसरा टर्म आप देखेंगे, इसमें सेल्फ स्टीम। सेल्फ स्टीम मतलब अपनी योग्यता की भावना, मैं कर सकता हूं। कुछ लोग होते हैं जो महसूस करते हैं कि मैं क्या करूं, मुझे कुछ नहीं आता, ये नहीं सोचें। अपने भावना को बढ़ाएं, अपनी शक्ति को पहचानें और तब आगे पढ़ें। यदि एक रामायण जो हिंदू धर्म के लोगों की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है, उसमें हनुमान जी का जो वर्णन आता है, हनुमान जी भी अपनी शक्ति भूल जाते थे, तो उनको ध्यान दिलाना पड़ता था कि नहीं, आप तो बहुत शक्तिमान हैं। तो सेल्फ एस्टीम जो है एक तरह से आपको शक्तिमान होने की के लिए प्रेरित करने की प्रक्रिया है। इसके प्रति आप सजग रहें और ये कहीं बाहर से नहीं आएगा। जब आप अपने को पहचानेंगे, अपनी क्षमताओं को पहचानेंगे, तो आपको अपने आप विकसित होगा कि मैं ये कर सकता हूँ, हम में क्षमता है। आत्मज्ञान होना, सेल्फ नॉलेज होना और अपने को पहचानते रहना, अपनी कमियों को पूर्ण पहचानते हुए सतत अच्छे विकास की ओर बढ़ना ही हमारे सेल्फ का उद्देश्य है। अगला दिखाएं। सेल्फ अवेयरनेस की चर्चा हम कर चुके हैं, इसके आगे चलें। नेक्स्ट सेल्फ स्टीम के साथ साथ एक बात और है, सेल्फ कंट्रोल। व्यक्ति को अपने को एक तरह से नियंत्रित होके रहना जरूरी होता है और विशेष करके कुछ लोग तो बहुत ही उतावले हो जाते हैं, बहुत ही संवेग के प्रवाह में आ जाते हैं, अति क्रोध कर बैठते हैं, किसी को कुछ कह देते हैं। और जब आप क्रोध में होंगे, जब आपको ईर्ष्या और घृणा होगी, तो आप पाएंगे कि आपका जो थॉट्स है, आपका जो मस्तिष्क है, वह भी नकारात्मक दिशा की ओर जाता है। तो आत्म नियंत्रण होना, आपको अपने में आत्म नियंत्रण करना सीखना पड़ता है कि कैसे हम दूसरों की बातों को सुने,
सुन करके हम यदि कोई ऐसी बात है जो हमको दुखदाई लग रही है तो तुरंत उस पर प्रतिक्रिया ना करें, ये तो सोचें कि ये आदमी ऐसा क्यों कह रहा है। आत्मनियंत्रण आत्म विकास के लिए बहुत ही एक महत्वपूर्ण पक्ष है, तभी आप अपने को सेल्फ रेगुलेट कर पाएंगे और आप आगे बढ़ पाएंगे। अंत में नीचे में आप देखेंगे एक सेल्फ डिसेप्शन है, कुछ लोग अपने को बड़े धोखे में रखते हैं, उनमें कहीं ना कहीं अपने बारे संबंध में सही आकलन नहीं होता, वे या तो अतिरंजित सोच लेते हैं, मतलब आपकी मेरी परफॉर्मेंस है 40% लायक, मैं सोच लेता हूं कि मैं तो 80% ले आऊंगा, मैं सोच लेता हूं ये क्षमता है और सोच बड़ा, तो अतिरंजित नहीं होना चाहिए और साथ साथ आप में क्षमता है उसको ये भी नहीं सोच लेना चाहिए कि मैं तो कुछ कर नहीं सकता। आगे चलें नेक्स्ट। तो इसे छोड़ दें, ये एक तरह से आगे बढ़िए, इसको छोड़ दीजिए, आगे चलें। जो सबसे महत्वपूर्ण है आपके विकास के लिए वो है कॉग्निटिव प्रोसेस, इंटेलिजेंस। बुद्धि की क्या परिभाषा है? बुद्धि एक क्षमता है, आप किसी की बुद्धि को नहीं देख सकते, उसके चेहरे को देखेंगे तो बुद्धि नहीं दिखाई देगी, आपको भी कोई देख करके आपके बुद्धि का आकलन नहीं कर सकता, लेकिन यह एक संज्ञानात्मक क्षमता है, ज्ञान की क्षमता है, ये ज्ञान की प्रक्रिया है, ठीक है। ये प्रक्रिया क्या है? इससे आप लॉजिकल होते हैं, तर्कसंगत होते हैं, बुद्धि ही आप में एक तरह से समझदारी देती है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिचुएशन, किसी भी परिस्थिति को। ज्ञान के क्षेत्र में भी गणित की कोई समस्या है तो आप उसकी अंडरस्टैंडिंग पहले करते हैं, तभी समाधान किस फॉर्मूले का उपयोग करें वो मालूम होता है। बुद्धि आत्मज्ञान है, अवेयरनेस है, यारे हमको ये आता था उसको आप याद करते हैं और उसे बुद्धि आपको सिखाती है नई चीज को। आप ये जानते हैं कक्षा में आप नई चीज को सीखते हैं या मित्र से सीखते हैं या आप स्वयं सीखते हैं। फिर बुद्धि इमोशनल है, नॉलेज है, आपकी बुद्धि ही बताती है कि नाराज यहां ना हो, प्रेम से बात कहो, उसी से काम हो जाएगा, अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखो। बुद्धि जो है रीजनिंग है, विवेक विचारशील आपको बनाती है, विचारशील आप होते हैं तभी आप किसी समस्या का समाधान कर पाते हैं। बुद्धि आपको प्लानिंग सिखाती है कि इस मार्ग से इस समस्या का समाधान निकलेगा, वो इंजीनियरिंग से संबंधित समस्या हो या लैब में कोई समस्या हो या गणित की कोई समस्या हो या सामाजिक जीवन की कोई समस्या। बुद्धि आपको क्रिएटिविटी देती है, रचनात्मकता देती है। आज जो दुनिया बढ़ रही है, आज जो डिजिटल की साइंस की दुनिया में हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं, तो है क्या, एक के बाद एक नई चीज क्रिएटिव होने लगती है। फिर क्रिटिकल थिंकिंग, आलोचनात्मक दृष्टि से देखना, ठीक है। अभी एक उदाहरण मेरे मन में आ रहा है, अभी आपने देखा उत्तराखंड में इतना बड़ा हादसा हुआ, ग्लेशियर पिघल गया और ग्लेशियर से नीचे पानी आया और पानी का बहाव ऐसा था कि दो दो जो बिजली के परियोजनाएं थी वो सब बह के स्वाहा हो गई। इसका अर्थ क्या है? बड़ा
सीधा सा है कि जिन लोगों ने भी ऐसी योजना बनाई उन्होंने इसको क्रिटिकल नहीं सोचा, आलोचनात्मक ढंग से नहीं सोचा कि ऊपर में तो पहाड़ है, पहाड़ किस चीज का है, या तो वो तो हिम का सागर है, हिम से आच्छादित हिमालय है, तो वो हिम का सागर है, वो भी पानी ही है, और जब जलवायु परिवर्तन होगा तो वो तो पिघलेगा, आ वो खिसकेगा, खिसकेगा तो पानी नीचे भागेगा, पानी का प्रवाह ऐसा होगा कि जो आएगा बह जाएगा। तो जिन लोगों ने भी वो परियोजना बनाई उन्होंने इस पक्ष को नहीं सोचा कि ये जो ऊंचाई पर उजले उजले रंग के पहाड़ हैं ये और कुछ नहीं है बल्कि वो पानी का महासागर है, और वो पानी का महासागर तभी तक है जब तक जलवायु उसके अनुरूप है, जब जलवायु बदलेगा तो वो पिघलेगा ही, और जब पिघलेगा तो उसके पानी का जो प्रवाह होगा उसको कोई रोक सकती रोक नहीं पाएगी। इतना बड़ा हादसा, इतना सारा खर्च, सब पानी में बह गया। तो क्रिटिकल थिंकिंग आप जो भी प्रोजेक्ट करें उसमें सोचना जरूरी है। प्रॉब्लम सॉल्विंग, आप में रीजनिंग होगी, प्लानिंग होगी, क्रिएटिविटी होगी, क्रिटिकल थिंकिंग होगी, तो आप समस्याओं का समाधान कर लेंगे, तभी आप समस्याओं का समाधान कर पाएंगे। समस्या समाधान में तो इन सभी योग्यता और क्षमताओं की जरूरत होती है। फिर जो नए इंफॉर्मेशन है उसको जानना, उसको जानना ही नहीं रिटेन करना, ग्रहण करना, ठीक है। तब जब नए इंफॉर्मेशन को आप जानते हैं, ग्रहण करते हैं, तो इसे क्या होता है, आपका ज्ञान का विस्तार होता है, नॉलेज का विस्तार होता है, ठीक है। और ये नॉलेज आगे की ओर आपको हमेशा काम आता है। तो इस संबंध में आपको ध्यान देना होगा कि कैसे आप लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग, सेल्फ अवेयरनेस, लर्निंग, इमोशनल नॉलेज, रीजनिंग, प्लानिंग, क्रिएटिविटी, क्रिटिकल थिंकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, इंफॉर्मेशन और नॉलेज, ये सब कुछ क्या है, यही सब आपको एक साथ जब समग्र रूप से आप में होता है, टोटैलिटी में होता है, तो ये आपका इंटेलिजेंस है, ठीक है। ये क्या करता है, आपको वो बिहेवियर सिखाता है जिन व्यवहारों को करके, जिन प्रतिक्रियाओं को करके आप अपने एनवायरमेंट में, अपने जिस संदर्भ में आप रहते हैं, आपका अभियोजन सही होगा और आपका समाज का और राष्ट्र का कल्याण होगा। इंजीनियर को इन सारी चीजों से बिल्कुल सजग होना अति आवश्यक है। आप तो जब इंजीनियर बन के निकलेंगे तब आपके सामने समस्या दिखा दी जाएगी कि समस्या का समाधान बताओ, इस नदी से ये हो रहा है इसका बताओ, फल्गु नदी में बालू दिखाई पड़ता है, पानी कहाँ है इसका ये पता करो। तो यदि आप में ये समग्रता की जानकारी होगी, समग्रता का बोध होगा, सजगता होगी, तो आप उसको करने में समर्थ हो पाएंगे। अगला दिखाएं, नेक्स्ट। इस पर मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, सिर्फ इतने कहूँगा कि जैसे इंटेलिजेंस है उसी तरह से आजकल यह भी चर्चा होती है कि आप में संवेगात्मक परिपक्वता कितनी है, कितना आप मैच्योर्ड हैं, ठीक है। जैसे एक छोटा बच्चा हर बात में रोता है और धीरे धीरे उसमें
परिपक्वता आती है उसका रोना बंद होता है, रोने का जो उसका तरीका है, उसी तरह से हमें भी अपने में अपने संवेगात्मक परिपक्वता को प्राप्त करना है। आपको स्वयं देखना होगा कि क्या मैं तुरंत झगड़ जाता हूँ, तुरंत लड़ जाता हूँ, तुरंत दुखी हो जाता हूँ, तुरंत अति क्रोधित हो जाता हूँ। इन सब बातों से अपने को आपको परखना होगा और अपना विकास सोचना होगा कि हम कैसे इसमें परिपक्वता पा सकें। चलें नेक्स्ट नेक्स्ट। अब इसमें आगे मैं नहीं जाऊंगा, नहीं तो समय आपका ज्यादा लगेगा। आगे चलिए। हाँ, इमोशनल इंटेलिजेंस से आप में रेजिलियंसी आती है। रेजिलियंसी अंग्रेजी शब्द है, इसका जो हिंदी शब्द होगा वो है जुझारूपन। कठिनाइयों में भी जुझारू बने रहना, टूट नहीं जाना। कुछ लोग टूट जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि बिहार के लोग बहुत ही जुझारू होते हैं। मैं भी बिहार से हूँ, रहता तो इलाहाबाद हूँ, लेकिन किसी भी कठिनाई में जुझारू बने रहना, अब विशेषकर अपने पढ़ाई के मामले में, जिस चीज में कमजोरी है उस कमजोरी पर आप प्रयास करें और अपने जुझारूपन से उस बात उस कमजोरी को आप दूर करें, आप अपनी क्षमता बढ़ाएं और आप पाएंगे कि आप जिस बात से हतोत्साहित थे वह उत्साह में परिवर्तित हो जाता है। तो रेजिलियंस होना, जुझारू पर होना पढ़ाई में बहुत जरूरी है, विशेषकर इंजीनियरिंग में। आपको लगेगा आपके जो प्रोफेसर लोग हैं सभी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन के पीएचडी हैं, एमटेक हैं, वो पढ़ाएंगे तो वो तो ज्ञान के सागर हैं, लेकिन आपको लगेगा कि हम ये सब कैसे सीखें। आप सीखेंगे यदि आप में जुझारूपन है, तो आप जुझारू बने रहिए, ठीक है। इससे आपको आत्म संयम भी आएगा और संभावनाएं भी बनेंगी और आप आगे भी बढ़ेंगे। चलें नेक्स्ट। इसके साथ साथ सोशल इंटेलिजेंस, ठीक है। इंटेलिजेंस सिर्फ कॉग्निटिव ही नहीं है, संज्ञानात्मक ही नहीं है, इमोशन को नियंत्रित करना ही नहीं है, बल्कि सामाजिक रूप से सक्षम होना भी है। सोशल इंटेलिजेंस का क्या अर्थ है कि हम अपने को ये सीखें कि किस संदर्भ में हमें कैसे व्यवहार करना है, हम कैसे लोगों से मिले जुलें और कैसे उसमें लोगों से सीखें, ठीक है। हम गलतियां करते हैं, सामाजिक गलतियां भी करते हैं, कभी दुर्व्यवहार भी आपसे कर देते हैं, ये सब फेलियर होते हैं, लेकिन समाज में भी सफलता असफलता से ही व्यक्ति सीखता है और सीख करके आगे बढ़ता है। तो इससे न डरें कि आप कैसे वहां अमुक जगह पर जाएंगे, आप जरूर जाएं, आप अपनी बात भी रखें, आप वाद विवाद प्रतियोगिता में भी भाग लें, अपने दोस्तों के साथ भी विमर्श करें विभिन्न विषयों पर, सिर्फ पढ़ाई लिखाई ही नहीं बल्कि सामाजिक राजनैतिक विषयों पर भी, लेकिन एक मर्यादा के अंदर बातचीत होनी चाहिए, तभी चीजें आगे बढ़ती है। तो सोशल इंटेलिजेंस का अर्थ ही है कि समाज में लोगों के साथ मिलजुल कर काम करके जो अनुभव हम पाते हैं वह अनुभव हमें समृद्ध करता है। आगे चलिए। एक
और है कि हम समाज में ही रह करके बातचीत करना, अपनी बातों को रखना सीखते हैं। यदि आप कक्षा में प्रश्न न पूछेंगे तो आप कैसे सीखेंगे? प्रश्न पूछिए और आपसे उत्तर पूछा जाए तो आप उत्तर भी दीजिए। इससे क्या होगा, आपकी वर्बल फ्लुएंसी बढ़ेगी और अधिकांशतः राष्ट्रीय स्तर पर कहा जाता है कि बिहार के बच्चे अपनी बात नहीं कर पाते। ये आपको सीखना है और मैं संकाय के भी सदस्यों को, फैकल्टी मेंबर्स को कहूँगा कि पढ़ाने वक्त इस बात का बढ़ावा दें, बाहर भी आप विभिन्न प्रतियोगिता में भी भाग लें। इसी क्रम में आपको अपनी भूमिका समझ में आती है कि हमारी समाज में क्या भूमिका है। आप ये भी सीखते हैं कि इसके क्या नियम हैं, कानून हैं। आप नई संस्थाओं में जाएंगे इंजीनियर बनने के बाद तो वहाँ क्या सीखना पड़ता है, क्या रूल्स रेगुलेशन हैं, उसी के मुताबिक व्यवहार करना होता है। एक और बहुत बड़ा गुण है दूसरे को सुनना। जो सुनेगा नहीं वो नहीं सीखेगा। क्लास में यदि आप सुनते नहीं हैं तो आप क्या सीखेंगे? कोई बताता है उसको यदि आप न सुनेंगे तो आप न सीखेंगे। अभी 270 लोग देख रहा हूँ कि इस कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं और यदि आप हमें सुनेंगे नहीं तो मेरे बोलने से जो आपको लाभ हो सकता है वो लाभ नहीं होगा। तो सुनना एक बहुत बड़ा गुण है, ठीक है, और इसमें आपको सक्रिय रूप से रेस्पॉन्ड करना चाहिए, ठीक है। आपको विभिन्न भूमिकाएं मिलेंगी। अभी आप विद्यार्थी हैं, विद्यार्थी के साथ साथ जैसा आपने देखा आपके दो सीनियर संजीव और दर्शन ने इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाया, इस तरह की भूमिका आपको भी मिलेगी। उन भूमिकाओं को निभाने में भी आप अपनी क्षमता का विकास कर सकते हैं। आपको देखना है कि कैसे आप दूसरों पर अपना प्रभाव डाल सकते हैं, वो आपके व्यवहार के द्वारा होगा। लेकिन ये तभी होगा जब आप समाज में काम करेंगे, गलतियां करेंगे और उन गलतियों से भी सीखेंगे कि ये गलतियां फिर हमसे ना हो। आगे चलिए, नेक्स्ट। स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस ये भी एक महत्वपूर्ण पक्ष है जीवन का। कभी थोड़ी देर के लिए रोक, अपने को रोक के सोचिए, ध्यान से सोचिए, ध्यान लगाइए और सोचिए कि मैं कौन हूँ, सामाजिक मूल्य क्या हैं, सामाजिक आदर्श क्या हैं और क्या हम एक सार्थक रूप से आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही साथ हमारा जीवन का उद्देश्य क्या है। जब आप ये प्रश्न अपने से पूछेंगे तो आप एक तरह से अध्यात्म की ओर बढ़ रहे हैं। आप आध्यात्मिक दृष्टि से अपने को विकसित करना चाहते हैं कि हमें तो जीवन के कुछ आदर्श प्राप्त करने हैं। पैसा आदर्श नहीं होता, पैसा माध्यम होता है। आदर्श तो होता है, पहला आदर्श यही है कि हम अपनी क्षमताओं का विकास करें, हमारी क्षमताएं जो विकसित हों उससे कुछ उत्पादक कार्य हो, हमारी जो क्षमताएं विकसित हों उससे कुछ सामाजिक कार्य हो, हमारी क्षमताएं जो विकसित हों उसे कुछ जन कल्याण हो, प्रकृति का विकास हो, पर्यावरण का विकास हो। तो ये सारा जब आप सोचेंगे तो निहित स्वार्थ के ऊपर आपका सोच जाएगा, आप उससे अपनी शिक्षा को जोड़ रहे हैं कि ये शिक्षा हमें उस योग्य बनाएगा, उस महान लक्ष्य की ओर बनाएगा। तो मैं स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस कह के आपको धार्मिक शिक्षा की बात नहीं कर रहा हूं,
वो तो परिवार समाज में आपको मिलता ही है, विभिन्न धर्मों से भी यही है। मैं आपको सचेत कर रहा हूँ कि ये अवसर है, जिस उम्र में आप हैं इस उम्र में आपको जानना चाहिए कि आखिर जीवन का लक्ष्य है क्या। तो जीवन का लक्ष्य तो सीधा है, स्वयं की क्षमताओं का विकास, स्वयं का कल्याण, समाज का कल्याण, राष्ट्र का कल्याण, पर्यावरण का कल्याण, और इसका बोध कि ये सभी कल्याण एक दूसरे से अलग नहीं है, सभी जुड़े हुए हैं। अब इस दृष्टि से आप देखें कि ये जो महाविद्यालय में बिहार सरकार के जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, इनमें आपका आना एक अवसर है इस तरह के विकास के लिए, और इस अवसर में यदि आप अपने को विकसित कर लेते हैं तो आपका एक ऐसा बड़ा महान क्षमता का अवसर है आगे बढ़ने का, अपने अकेले नहीं समाज के साथ, पर्यावरण के साथ और पूरी मानवता के साथ। आगे चलें, नेक्स्ट। ये मैंने बता दिया इसको कि इसको धर्म से ना जोड़ें, इसको आप जोड़ें अपने आत्म ज्ञान से, आत्म बोध से। और हम हमारा मुख्य रूप से हमारी प्रेरणा क्या है, तो प्रेरणा यही है कि हम अपने को पहचानें, अपना विकास करें, हर अवसर से लाभ उठाएं, ताकि मेरा विकास हो, समाज का विकास हो, राष्ट्र का विकास हो, मानवता का विकास हो। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। तो हम लोगों ने अब तक जो बातें की है, एक तो स्टेजेज ऑफ साइको सोशल डेवलपमेंट होता है, आदमी के विकास का क्रमबद्ध होता है। आपका बचपन बिता, हाई स्कूल बिता, अब आप महाविद्यालय में आए, ठीक है, और इन सारी प्रक्रियाओं में शिक्षा का होना, लाइफ स्किल का होना, सॉफ्ट स्किल का होना और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का बोध होना, पालन करना, इंटेलिजेंस का विकास, साथ साथ अपने स्वतः की क्षमता में विश्वास का विकास, हेलो, संवेगिक इंटेलिजेंस, भावनात्मक विकास, सामाजिक बुद्धि का विकास और आध्यात्मिक महान उद्देश्य का विकास का यह एक अवसर है। नेक्स्ट नेक्स्ट चले, वो लास्ट था। मुझे बहुत अच्छा लगा आप सबसे अपनी कुछ बातों को रखने का, और हम लोग सब यही प्रार्थना करें कि अवसर आएगा कि हम आपके आमने सामने बैठकर हम लोग बातचीत करेंगे। लेकिन यदि श्रोता में से किसी को, किसी भी विद्यार्थी को कोई प्रश्न है तो वो हाथ उठाएं, अपना वीडियो ऑन करें और प्रश्न को पूछ सकते हैं। आलोक कुमार प्लीज। आलोक सर, वेयर विल बी द ऑफलाइन क्लास विल स्टार्ट? सर ऑफलाइन क्लास कब स्टार्ट हो सकता सर? बिकॉज सर भागलपुर, this program is about the induction, okay, this is the induction program, and just now sir has finished his lecture, and please ask question related to his lecture. If you have any queries, raise the hand, we will allow you to speak and ask. No sir, it's all about no other question will be entertained here, please keep in mind all the students. So, if you have any question about this lecture. What is induction program? I don't understand. Now, Bhaskar, unmute yourself and ask the question. Yes, sir. My question is, how can we improve the social enhancement?
and social development. ठीक है, और प्रश्न कोई हो तो ले लें, हम एक ही साथ उत्तर दे देंगे. ओके सर, एनी मोर क्वेश्चन फ्रॉम एनीवन? यस सर, व्हाट इज टेक्यूब प्रोग्राम एंड सम व्हाट आर द फीचर्स ऑफ दिस प्रोग्राम, मींस व्हाट बेनिफिट वी कैन गेट फ्रॉम दिस प्रोग्राम. ओके ओके, राइट द क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स. वी विल टेक अ फ्यू क्वेश्चंस. इफ यू हैव क्वेश्चन, राइट इन द चैट बॉक्स. Sir, we are not receiving any question. Okay, let me. No let more questions, sir. Please answer. Let me respond. Yeah. There is only one question which has come related to the lecture. That is on social intelligence. मैंने अपनी प्रस्तुति में आपको समग्र विकास की ओर आपका ध्यान आकृष्ट किया है. समग्र विकास में बौद्धिक विकास है, सांवेगिक विकास है, सामाजिक विकास है, आध्यात्मिक विकास है. बौद्धिक विकास को हम सब जानते हैं कि आप में सीखने की क्षमता, आपकी बौद्धिक क्षमता का विकास हो. ये विकास कैसे संभव है? ये विकास संभव है जब आप अनुभव करते हैं ज्ञान, जब आप पुस्तकों में पढ़ते हैं, कक्षा में जाते हैं, आपके सामने इंफॉर्मेशन आती है, समस्याएं आती हैं, कोई प्रॉब्लम आपके सामने रखा जाता है, मैथमेटिकल प्रॉब्लम, किसी लैब की प्रॉब्लम, उसको सुलझाया जा सकता है. इन सारी प्रक्रियाओं से आपके ज्ञान का विकास होता है, बौद्धिक विकास होता है. तो ये प्रक्रिया और तेजी से और उच्च स्तरीय आप में जब आप महाविद्यालय में आ रहे हैं तो होनी चाहिए. सामाजिक विकास से मतलब है कि आप कैसा, किस परिस्थिति में कैसा व्यवहार करना चाहिए, किस तरह से आपको अपनी कक्षा में, कक्षा के बाहर और जो भी अवसर मिले उस अवसर में आपको व्यवहार करना चाहिए और सीखना भी चाहिए कि हाँ कैसे व्यवहार किया जाता है. जैसे आप अभी आपने अपने सीनियर को देखा किस कुशलता के साथ दर्शन और संजीव इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं. एक प्रश्न और अधूरा सा मैंने सुना, वो था कि ये इंडक्शन प्रोग्राम क्या है. ये इंडक्शन प्रोग्राम जो है आपको महाविद्यालय में एक तरह से आमंत्रित करके ये बताने का बोध कराता है कि अब इस अवसर में आपको अपना विकास कैसे करना है, आपको अपना बौद्धिक विकास कैसे करना है और सामाजिक और हर तरह से आपको एक कुशल ज्ञानी इंजीनियर कैसे बनना है. एक प्रश्न और आया कि ये टेक्विक प्रोग्राम क्या है. टेक्विक प्रोग्राम का एकमात्र उद्देश्य है महाविद्यालय को सक्षम बनाना. महाविद्यालय सक्षम कैसे होगा? जब आपके यहाँ अच्छे शिक्षक होंगे, प्रोफेसर होंगे, अच्छे इंस्टीट्यूशन से योग्य शिक्षकों की उपलब्धि कराना टीक्यू प्रोग्राम का पहला कार्यक्रम है. अच्छे क्लासरूम होना, प्रयोगशालाओं का होना, कक्षा का चलना, फिर आपको अवसर देना कि आप इसका लाभ उठा सकें, यही टीक्यू प्रोग्राम है. हम लोग एक फेज इसका मार्च में पूरा होने जा रहा है. हम लोग यही उम्मीद करें कि ये प्रोग्राम रहे ताकि बिहार के छात्रों को उच्च स्तरीय अवसर मिल सके और सीखने का अवसर मिल सके. इसी कार्यक्रम का नतीजा है कि अब कैंपस से भी प्लेसमेंट कंपनियां आ रही हैं
और प्लेसमेंट भी होने लगा है। तो इस कार्यक्रम के बहुत ही लाभांश हैं। उसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि आप एक योग्य इंजीनियर बने, और मुझे विश्वास है कि आप सभी नए विद्यार्थियों को इस अवसर में अपने को विकसित करने का आप विकसित करेंगे, इसमें हमारा पूरा भरोसा है। आप सबको बहुत धन्यवाद और मेरी शुभकामनाएं। और तीनों महाविद्यालयों में जिसका जहां एडमिशन हुआ है, आप सभी का स्वागत, धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर इंस्पायरिंग वर्ड्स एंड योर टाइम सर, थैंक यू। Sir, kindly unmute yourself. We are not able to hear you, sir. Well, thank you, Sanjeev, Darshan, and all the new students for listening to me. Your number reached more than 300 at times, and I'm very pleased to be speak to you, share my thoughts, and hope to see you sometime in person in future. Thanks to Professor G.N. Sharma ji, and thanks to the faculty members. Thanks to Dr. Deepak for asking me to share my thoughts. Thank you so much. Okay, thank bye-bye. Thank you, sir. Thank you. Thank you so much, sir. Honorable BUG Chairman Janak Pandey, sir. Now... Okay, now I am going to hand over this session to Ratnesh. Ratnesh Kumar. Thank you, Darshan. I am Ratnesh Kumar. Okay, from Ratnesh. Yes, sir. Go ahead. Thank you, Darshan. Thank you so much. I am Ratnesh Kumar from second year civil engineering students from Gaya College of Engineering. Now in the series, we have an awareness lecture by our faculty member, Dr. Bikram Kumar, sir. I really feel honored to introduce Dr. Bikram Kumar, sir, who is assistant professor in the Department of Civil Engineering and Training and Placement Officer at Gaya College of Engineering. He has did his BTech from College of Engineering from Kota and MTech from Indian Institute of Technology, BHU. Also, he has completed his PhD from Indian Institute of Technology, Roorkee. So now, I request Dr. Bikram Kumar, sir, to please deliver the lecture on awareness. Please, sir. Thank you, Ratnesh. Good morning to all the participants and newly joined admitted students, other faculty fellow members who are listening, who are attending, our respected principal in charge, GN sir, who is with us to guide and support the newly joined admitted students to this induction program. And I heartfelt thank to Professor Deepak and Biplab, who is coordinating this event and taken initiative to introduce me to the newly admitted students. Thank you, Ratnesh, once again. Now I'm coming down to my presentation, that is on basic engineering career options. So guys, this engineering career options, don't take it as a lecture mode. It will be two mode and it will be more interactive rather than a lecture, okay? Earlier 1 hour, I'm listening Professor Janak Pandey sir, who is well-known personality around the globe for his inspirational words and to motivate students and faculty every time. So I thanks to him also. Thank you. Now I'm coming down to my next topic that has been given to me, that is engineering career options. So before I begin, much have been introduced by Ratnesh to me that I don't think you need to introduce again and again. Okay. So before I start, first you should know
you have admitted in engineering colleges, various engineering colleges. Now you are a part of engineer of these institutions with the other sister institutions of this Arwal, Jahanabad, Aurangabad. I hope if the students are of from that college. So I know, being as an engineer, you have joined in the first year. I know only few students have chosen the engineering as a career options by himself. Most of you have joined the engineering or taken the engineering by force or by virtue. I cannot say right now here on the common platform, because your parent insists you ki beta aapko engineering kar leni chahiye, so you are doing the engineering. Engineering mein bahut scope hai, aisa hota tha, but trend is not good, the career of the engineering. But I am saying, if you are paying complete attention throughout your four engineering, then your future is very bright. But for that, you need to be an engineer, not a simple student just who is running behind the marks and everything, and just later on only for a forsake you are engineers. So on behalf of that, you can see my first screen, that I'm very much proud and I'm very big fan of this personality, Dr. APJ Abdul Kalam, who inspired me to took as engineering as an option. Being professional, I'm a civil engineer and I'm taking care of other charges of the institutions. So first thing in your life, you should know whether you are taking engineering as a career, and you have to ask these questions from yourself, why we have taken the engineering as a career option after the graduate, after your 12th. There are so many courses that I will tell you, and even you know, in spite of that all, you have chosen, in spite of that, you have chosen engineering. So can you, any one of you, say why you have chosen engineering? So okay, I will not take you in between, because it will take much of the time and kill your time as well as my time. So better I will take the questions at the end of this. So if you have chosen engineering as a career, then what is your, you should ask yourself. Aaj pehla hi din hai engineering ka, aapko apne aap se puchna hai, engineering karne ke baad hamara goal kya hoga, what is your goal, and why did you join engineering? केवल डिग्री के लिए, कि इंजीनियर कहलाने के लिए, या कुछ और मकसद है, या कुछ करके दिखाना है देश के लिए, और यू वांट टू बी अ गुड इंजीनियर्स? सो टुडे बाय दिस लेक्चर यू आस्क योरसेल्फ माय टू क्वेश्चंस. फर्स्ट, व्हाट इज योर गोल इन योर लाइफ? क्या गोल था? क्या वो जो गोल आपको अचीव करना था, क्या उस बीच में कहीं पे इंजीनियरिंग है? अगर इंजीनियरिंग है तो क्यों है? Why? Question. Ask yourself. Once you ask yourself the question, why I should be the engineer, not other things. If you want to do the engineering, then what is your ultimately goal? After the 4 year, what is your plan? After 10 year, what is your plan? After 15 year, what is your plan? So you have to prepare yourself. But when I met people, अगर ये class हमारी अगर offline mode में होती, तो हम आपसे क्वेश्चन पूछते, मुझे अजीब रंग बिरंगे आंसर मिलते. आई फाउंड वेरी कलरफुल आंसर्स. सो द ब्यूटीफुल आंसर्स दैट आई कैन समराइज व्हाई स्टूडेंट्स आर जॉइनिंग एज एन इंजीनियरिंग. पहला आंसर, सर पेरेंट वांटेड मी टू बी इंजीनियर. मतलब बच्चा नहीं चाहता इंजीनियर बन जाए, लेकिन पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चा मेरा इंजीनियर बन जाए, इसलिए हमने इंजीनियरिंग में एडमिशन ले लिया. सेकेंड, After 12th, either you become doctor or engineer. 12th के बाद अगर साइंस लिया है तो दो ही ऑप्शन बनते हैं, बच्चा या तो डॉक्टर बनेगा या फिर इंजीनियर. तो आंसर होता, सर आई वॉज अप्लाइड फॉर बोथ, तो मेरा जो कट ऑफ था वो डॉक्टर के लिए नहीं हुआ, तो दूसरा जो ऑप्शन बाई डिफॉल्ट था इंजीनियरिंग था, इसलिए मैंने ले लिया, और मुझे बीएससी मुझे पसंद नहीं है, तो ले देखिए एक ही आंसर बसता कि मुझे इंजीनियरिंग करना पड़ा. मतलब आप दो आंसर से मुझे यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है कि आपका इंटरेस्ट है, ये आपकी मजबूरी है कि पिताजी ने चाहा इसलिए इंजीनियरिंग ले लिया. 12th के बाद दो ही ऑप्शन होते हैं सर, डॉक्टर या फिर इंजीनियरिंग, तो डॉक्टर्स के लिए मेरे पास इतने मार्क्स नहीं आए, सो आई हैव चूजन द इंजीनियरिंग.
तो ये दो आंसर सरप्राइजिंग मिलते हैं. सो यू हैव टू आस्क योरसेल्फ, मैं किस कैटेगरी में हूँ, पेरेंट की वजह से हूँ या फिर मैं जो सेकंड रीजन है ट्वेल्थ के बाद मुझे इंजीनियर, दो ही ऑप्शन रहते हैं, डॉक्टरिंग और इंजीनियरिंग, जो आपको पता है. ऐसा नहीं, ऑप्शंस बहुत सारे हैं. जस्ट बिकॉज लैक ऑफ नॉलेज, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, अवेयरनेस, यू कुडंट नो द अदर पॉसिबिलिटीज. तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ क्या क्या ऑप्शन है. अब हम लोग इंजीनियरिंग में आ चुके हैं तो मुझे अब इंजीनियरिंग के बाद क्या क्या स्कोप है उस पर फोकस करना है. नाउ कुछ स्टूडेंट्स जो रियली में कुछ करना चाहते हैं, दे गिव मी आंसर्स, सर आई हैव ज्वाइन इंजीनियरिंग बिकॉज इट इज वेरी चैलेंजेस, क्यूरियसिटी, एक्साइटमेंट. फ्यू पीपल फाउंड कि सर मुझे टेस्ला की तरह कम्पीट करना है, मुझे कुछ मिसाइल अच्छे लॉन्च करवाने हैं, तो मुझे एरोनॉटिकल में क्या क्या होता है मुझे समझना, मतलब एक्साइटमेंट है, कुछ क्यूरियसिटी है. आप सब लोग एंड्रॉयड यूज करते हो, एवरीवन इज यूजिंग द एंड्रॉयड फोन, बट क्यूरियसिटी किसी में भी नहीं कि एंड्रॉयड काम कैसे करता है, ऑन व्हाट प्रिंसिपल इट इज वर्किंग, उसमें ऐसा है क्या. आप गूगल मैप खोलते हो, गूगल मैप से आप सब कुछ पा ले रहे हो, आप एक कॉल करते हो अगले एक सेकंड के अंदर दूसरे पास कॉल चले जाता है. व्हाट दिस बेसिक इज, कि फिजिक्स लगी है, केमिस्ट्री है, साइंस है, लॉजिक है, तो आपको सोचना पड़ता है. तो पीपल आर यूजिंग सिंपली मोबाइल खोलते हैं, लैपटॉप खोलते हैं, व्हाट्सएप करते हैं, अपना यूट्यूब देखते हैं, दे डोंट अंडरस्टैंड व्हाट इज द बेसिक थिंग्स. अगर सोचने की अगर ये क्षमता नहीं है तो इंजीनियरिंग के लिए आप काबिल नहीं हो. So engineering का basic fundamental है, you have to ask the questions, why, how, and engineering is all totally dependent upon the physics or science that you have studied in your grade 12th class. So only few students says, sir, I feel engineering as a challenge. Challenge क्या? कुछ बदलने का. आज से पहले कुछ और चीज technology थी, simple phone थे, उसके बाद कुछ और आ गया, उसके बाद android आ गया. अगर समय के साथ बदलाव नहीं किया तो सिस्टम से चले जाओगे. जैसे फॉर एग्जांपल आज से 10-15 साल पहले शादियों में, दहेज में या गिफ्ट में क्या चीज मिलता था, एचएमटी की घड़ी मिलती थी. कुछ मिले नहीं मिले, एक ही डिमांड होता था, एचएमटी की घड़ी. इट मींस एचएमटी वॉच वाज सो पॉपुलर एट दैट टाइम, बट आज की डेट में एचएमटी का नामो निशान नहीं है. क्यों? इट हैज बीन ओवरटेकन बाय द फास्ट ट्रैक एंड अदर कंपनीज. टाइटन घड़ी चलती थी, मिलती थी लोग को, शादी में नहीं मिले दूल्हा नाराज हो जाता था, सीधी बात है. तो क्यों उस सिस्टम से आउट क्यों हो गया? बिकॉज उसने टेक्नोलॉजी के साथ, समय के साथ अपने आप में बदलाव नहीं लाया. तो मैं यही कहना चाह रहा हूं, अगर आपने आज की डेट की क्या जरूरत है, फ्यूचर में क्या जरूरत पड़ सकता है, उसको अगर नहीं समझा तो आपको समझ में नहीं आएगा कि हमको करना क्या है. आप यूट्यूब में एक गाना खोलते हो, सिमिलर गाना उसकी तरफ अपने आप आ जाता है. कोई न्यूज खोलता है तो उसको न्यूज ही दिखता है, कोई भजन सुनता है तो उसको भजन सुनाई देता है. रिकमेंडेड वीडियोस, तो रिकमेंडेड वीडियोस को कैसे पता चला आपका कि ये पसंद है, आपको ये रिकमेंड कर रहा है वो? व्हाई? फेसबुक पर आप फ्रेंड करते हो, सजेस्टेड फ्रेंड्स. व्हाई? देयर इज सम एल्गोरिथम, सम साइंस इज वर्किंग बिहाइंड इट. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट. सो देयर इज अ क्यूरियोसिटी, इफ यू हैव टू डेवलप योर क्यूरियोसिटी. कुछ लोग बोलते हैं सर इंजीनियरिंग में बहुत पैसा है, मजा है सर, स्टेटस है, रुतबा है, इसलिए मैंने इंजीनियरिंग ले लिया. दीज आर द आंसर्स विच आई हैव समराइज्ड कि सर इंजीनियरिंग में सबसे ज्यादा पैसा मिलता है इसलिए इंजीनियरिंग. एक जमाना था और आज भी है, अगर इफ यू आर ए गुड इंजीनियर देन देर इज ए मनी इन्वॉल्व, बट इफ यू डोंट अंडरस्टैंड इंजीनियरिंग प्रॉपरली थ्रू आउट द फोर ईयर देन पैसा नहीं है. कुछ लोग बोलते हैं सर ट्रेवल करने बहुत मिलता है उसमें, इधर से उधर देश विदेश यात्रा करनी पड़ती है इसलिए भी मुझे मजा आता है. कुछ रुतबा है, स्टेटस है सर. इंजीनियरिंग बोलते तो गांव में सर फीलिंग आता कि मेरा बेटा इंजीनियर बन गया, तो कुछ स्टेटस भी है इसलिए हमने इंजीनियरिंग कर ली. सो यू नीड टू डिसाइड इन विच कैटेगरी यू फॉल्स टू मेक डिफरेंस इन द वर्ल्ड, टू चेंज द वे ऑफ थिंकिंग वर्ल्ड. कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं सर हमने इंजीनियरिंग ली ताकि हम दुनिया बदल सकें. दुनिया क्या बदलेंगे? 4 साल में खुद बदलेंगे पहले, फिर देश बदलेगा. तो कुछ लोगों ने इस तरह से किया. कुछ लोग होते हैं सर मुझे बहुत बड़ी बड़ी कंपनी में काम करना है, उसके लिए इंजीनियरिंग जरूरत है, तो वो किया. जैसे आप गूगल में बात करना है, फेसबुक है, आपका अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, उसमें भी वो इंजीनियर्स चाहिए होते हैं, तो इसलिए हमको करना है. नेक्स्ट, आई वॉन्ट टू स्टार्ट समथिंग माई ओन. अगर किसी को खुद का कुछ करना है
किसी को अगर खुद का कुछ करना है तो वो कहलाता है एंटरप्रेन्योरशिप। तो इसमें अगर जो आप खुद का कुछ करने वाले हो, अगर उसमें इंजीनियरिंग इन्वॉल्व नहीं है तो आपको इंजीनियरिंग से कोई लेना देना नहीं है। अगर आपको खुद का कुछ करना है जिसमें अगर इंजीनियरिंग इन्वॉल्व है, जैसे आपको ऑटोमोबाइल बनाना है तो ऑटोमोबाइल का इंजीनियरिंग आपको समझना पड़ेगा, तब ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री में जा सकते हो। जैसे टेस्ला है, बहुत नाम सुन रहे होगे आप लोग, मैं एग्जांपल इसे ले रहा हूं जो कि आप समझते हो। तो टेस्ला में इंजीनियरिंग है तो आपको इंजीनियरिंग करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तभी आपको एंटरप्रेन्योर बनना पड़ेगा। लेकिन आपको सिंपल दुकान खोलना है जिसमें इंजीनियरिंग कहीं पर भी नहीं है तो आपको इंजीनियरिंग से कोई लेना देना नहीं है। सो दिस इज द माई सेकेंड और फर्स्ट स्लाइड इन विच आई हैव इग्नाइट यू टू लेट यू नो वॉट इज योर ऑब्जेक्टिव ऑफ योर लाइफ। फर्स्ट यू हैव टू डिफाइन वाई यू हैव चूजन इंजीनियरिंग एंड वट विल बी यू डू आफ्टर फोर ईयर ऑफ योर इंजीनियरिंग। डोंट बी द रीजन अमंग द लिस्टेड कि मेरे पिताजी ने कहा, कोई ऑप्शन नहीं था, दिस एंड दैट। सो इंजीनियरिंग सेकेंड क्वेश्चन यू हैव टू आस्क योर सेल्फ, सर हमको अभी तक तो ये पता नहीं था इंजीनियरिंग होती क्या है। तो फर्स्ट यू शुड नो वॉट इंजीनियरिंग इज। स्कोप की तो बाद में बात होगी, आपको पहले समझो तो हमने इंजीनियरिंग ली है तो इंजीनियरिंग में हमको करना क्या है। तो इंजीनियरिंग इज नथिंग, आई हैव सिंपली रिटन इन माई वर्ड्स, इंजीनियरिंग इज सॉल्विंग प्रॉब्लम विथ मैथ एंड साइंस। इसलिए जो मैथ और साइंस ट्वेल्थ में लेता है वही इंजीनियरिंग करता है। क्यों? क्योंकि इंजीनियरिंग कुछ नहीं है, केवल मैथ और साइंस का कॉम्बिनेशन है। आपको साइंस समझनी है, मैथमेटिक्स जो आपने पढ़ा है उसको अपना अप्लाई करके प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, यही इंजीनियरिंग है। थ्योरेटिकल तो है नहीं, आर्ट में थ्योरेटिकल चीज पढ़ाई होती है, तो यू आर नॉट डूइंग थ्योरेटिकल थिंग्स, यू आर इंजीनियर। इंजीनियर मीन्स यू हैव टू सॉल्व सम प्रैक्टिकल इश्यूज, इधर इट इज बींग सॉल्व बाई अप्लाइंग सम फिजिक्स, सम केमिस्ट्री, सम मैकेनिक्स, और वाइल डूइंग सो अल्टीमेटली यू नो मैथमेटिक्स प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल, सो यू हैव टू अप्लाई मैथमेटिक्स। तुम बोलते हो सर इंटीग्रेशन का कहाँ यूज है, तो डायरेक्ट इंटीग्रेशन का यूज नहीं दिखेगा आपको। वेन यू राइट अप सम प्रॉब्लम्स इट बिकम्स ए इक्वेशंस, इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए मैट्रिक्स चाहिए होता है, कई बार आपको इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन चाहिए होता है। सो इंजीनियरिंग इज वॉट, इंजीनियरिंग इज सॉल्विंग प्रॉब्लम विद द हेल्प ऑफ मैथ एंड साइंस। सो यू शुड बी परफेक्ट इन योर मैथमेटिक्स एंड साइंस। इसीलिए फर्स्ट ईयर ऑफ इंजीनियरिंग के अंदर आपको दोबारा, आपने मैथ साइंस पढ़ लिया है लेकिन आपको दोबारा एक साल इंजीनियरिंग का जो इंडियन करिकुलम है, कहीं भी थ्रू आउट द इंडिया देखेंगे आप तो फर्स्ट ईयर में आपको दोबारा मैथमेटिक्स पढ़ाई जाएगी, दोबारा साइंस पढ़ाई जाएगी, जो इंजीनियरिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, भले ही आपने पढ़ रखा हो। तो आपको ध्यान रखना है कुछ चीजें जो आपने पहले पढ़ी हुई है वही चीज आपको दोबारा रिवाइज होगी, वही चीज आपको समझाया जाएगा। तब आपको ये नहीं सोचना कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, एवरीथिंग विल बी यूज्ड इन योर अदर थ्री ईयर ऑफ इंजीनियरिंग। सो इंजीनियरिंग इज एप्लीकेशन ऑफ मैथ एंड साइंस। नाउ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग स्लाइड, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग स्लाइड। अब आपको आज तक पता होगा कि नहीं पता होगा, इंजीनियरिंग में बहुत सारे सेलिब्रिटीज भी हैं जिसको आप जानते हो। सेलिब्रिटीज मैंने इसलिए एग्जांपल साइट कर रहा हूं कि सेलिब्रिटी से समझ में आएगा कि यार कादर खान भी इंजीनियर था क्या, वो तो बॉलीवुड में काम करता है। यू विल बी सरप्राइज, कादर खान सिविल इंजीनियर है बाय प्रोफेशन, इज अ सिविल इंजीनियर। अपने 42 साल तक उन्होंने इंजीनियरिंग कॉलेज में सेवा दी है, पॉलिटेक्निक कॉलेज में। उसके बाद उनको रियलाइज हुआ नहीं मेरा को मजा नहीं आ रहा, इंजीनियरिंग तो मैंने जबरदस्ती कर ली थी, मेरा कैरियर, मेरा मन लगता है बॉलीवुड में। इसलिए आप 40 जवानी में कादर खान को किसी भी मूवी में नहीं देखिएगा, बिकॉज एट दैट टाइम ही वॉज टीचिंग सिविल इंजीनियरिंग। तो आपके सामने बहुत सारे मैंने लिस्ट रख रखे हैं, सुशांत सिंह राजपूत यू नो वेरी वेल, टैलेंटेड एक्टर, गोल्ड मेडल ओलंपियाड जीता हुआ है, इंजीनियर है। शंकर महादेवन बहुत अच्छे गाना गाते हैं, ये इंजीनियर है। अनिल कुंबले बाय प्रोफेशन ही इज द रिनॉर्ड बॉलर, स्पिन बॉलर अपने टाइम का, अनिल कुंबले सब जानते हैं, ही इज ऑल्सो सॉफ्टवेयर इंजीनियर। कीर्ति सेनन, रितेश देशमुख, अमीषा पटेल, तो मैंने ये सब लिस्ट आउट कर रखे हैं जिसको आप जानते हो, ये बॉलीवुड की तरफ है, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज को जानते हो। राइट हैंड साइड में है कुछ पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिशियंस भी इंजीनियर्स है, ऐसा नहीं। इंजीनियरिंग का स्कोप देखिए वाइड डाइवर्सिटीफाइड है, डाइवर्स है हमारा इंजीनियरिंग। इंजीनियरिंग करने के बाद लोगों को रियलाइज हुआ नहीं हमने गलत किया, हमको हमारा एक्चुअल में जाना चाहिए। ये बहुत कम लिखे हुए हैं, ऐसा नहीं कि जो मैंने लिस्ट आउट किए उतने ही हैं, देयर आर लिस्ट इज एन नंबर्स,
So I am listing only in renowned and limited. Manohar Parikar Sahab, former CM of Goa. आप देखिए IIT से हैं वो. Arvind Kejriwal, you know, current CM of Delhi, you know. Jairam Ramesh, environmental minister थे UPA government में. देखिए Ajit Singh, IIT Kharagpur में अपने time से पढ़े हुए हैं. उस समय उन्होंने MS किया है, इलिनियोस से किया हुआ. अजीत सिंह बहुत बड़े किसान के लिए उन्होंने बहुत फाइट की है और ये बहुत बड़े लीडर हुआ करते थे अपने टाइम के. गजल कालरा, यू फेमिलियर. नीतीश कुमार, यू नो, करंट सीएम ऑफ द बिहार. जयंत सिंह. सो लिस्ट इज एन नंबर्स. बहुत सारे हैं जो हमारे बीच हैं. तो ये सेलिब्रिटीज हैं. देखिए आप जानते थे, कुछ को जानते होंगे, कुछ को नहीं जानते होंगे, और कुछ और जो है मैं भी नहीं जान रहा हूँ, वो आप जानते होंगे. तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, इंजीनियरिंग का मतलब ये नहीं कि हमने इंजीनियरिंग कर ली तो हमको इंजीनियर ही बनना है. नो, अगर आपको लगता है इंजीनियरिंग करने के बाद भी रियलाइज होता है कि नहीं यार, इंजीनियरिंग करने में मुझे मजा नहीं आया, आई कैन डू व्हाट आई वांटेड टू बी, जो मेरा मन करता है. तो कुछ लोग को पॉलिटिशियन में बन गए, कुछ लोग सेलिब्रिटीज देखिए बॉलीवुड में भी आ गए और वो सक्सेस हैं. बहुत सारे ऐसे हैं इंजीनियरिंग के बाद, दे आर स्ट्रगलिंग. तो सक्सेस कन्वर्ट करना, इट डिपेंड्स अपॉन योर परफॉर्मेंस. सुशांत सिंह राजपूत बहुत अच्छा, अपने आप में सक्सेस, इंजीनियर भी था, बट नहीं, उसको जचा नहीं कि नहीं इंजीनियरिंग में मुझे मजा नहीं आ रहा है. सो अपना इंस्पिरेशन था उसका, वो जॉब फिक्स था, मुझे करना क्या है. ही वॉज डिटरमिंड कि वॉट आई हैव टू डू. अरविंद केजरीवाल अपने आप में रिनाउंड पर्सनैलिटी है, IAS क्रैक किए हुए हैं. सो यू हैव टू थिंक ऑल्सो इन बिटवीन कि इंजीनियरिंग करते हुए आपको लगता है कि मैं इंजीनियरिंग के लिए नहीं हूं तो नहीं हूं. ओके, वेरी नेक्स्ट स्लाइड. वेरी नेक्स्ट स्लाइड इज, अब हम बात कर रहे हैं आपके सामने. सर ठीक है, आपने इतनी सारी बातें बता दी हमको, ये बता दिया इंजीनियरिंग क्या होती है, कैसे करना चाहिए. कैसे करना चाहिए मैं नहीं बता पाऊंगा, ये आप ज्यादा समझदार हैं. आपको बस मैं इतना ही बोलूंगा, यू हैव टू स्टडी वेरी वेल. सो सर हमारे पास इंजीनियरिंग के बाद ऑप्शन क्या क्या हैं. सो आई एम हाईलाइटिंग टॉप कैरियर ऑप्शन. दीज आर द टॉप कैरियर ऑप्शन, जो मेरा आज का करंट फोकस है. टाइटल भी यही था कि इंजीनियरिंग करने के बाद हमारे पास जॉब की अपॉर्चुनिटीज कहाँ कहाँ है. तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कहाँ कहाँ ऑप्शन है आपके पास, आपको अभी से उस पर ध्यान देना है. यही मेरी मेन स्लाइड है, पूरे स्लाइड्स का जो सारांश जो है आगे है, मैं बताऊंगा, डिपेंड्स अपॉन द टाइम. बट सबसे पहला है कैरियर ऑप्शन में, फर्स्ट है हायर स्टडीज. हायर स्टडीज मीन्स केवल बीटेक कर लेने से ये नहीं होता है कि आपकी सीमित खत्म हो गई. तो आपको ग्रेजुएशन के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन में भी किसी की इच्छा है और आगे पढ़ने की इच्छा है, तो बीटेक किया है तो बीटेक के बाद इवेंचुअली सेकेंड ऑप्शन आता है, आपको एमटेक करना पड़ेगा और PhD करनी पड़ेगी. तो उसके लिए जो सब एग्जाम जो कॉमन रहता है वो भी पता रहना चाहिए कौन सा एग्जाम देंगे. तो अगर किसी के मन में है कि मुझे साइंटिस्ट बनना है, तो साइंटिस्ट बनने के लिए आपको मास्टर्स एंड डॉक्टरेट करना ही पड़ेगा. आपको टीचिंग लाइन में रहना है, टीचर बनना है, प्रोफेसर बनना है, तो उसके लिए आपको हायर स्टडीज में जाना ही पड़ेगा. आपको ग्रेजुएशन से सिंपल काम नहीं चलेगा. और देश की करंट स्थिति जो देख रहा हूं मैं, अनएम्प्लॉयमेंट का वो डे बाय डे बढ़ रहा है, तो उसमें आपको अगर कहीं भी सस्टेन करना है तो ग्रेजुएशन हर कोई कर रहा है, तो आपको अपने आप को एक स्केल, एक अपग्रेड रहना ही पड़ेगा. तब जाके आप झुंड में से, बड़े झुंड से जाके छोटे झुंड में शामिल होगे. जितनी बड़ी बड़ी डिग्रियां लेते जाओगे तो आपका झुंड छोटा होते जाएगा, उस छोटे झुंड से फिर आपका कंपटीशन है. आपका आज के देश में आप लोग भी जानते हो कितने इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, कितने लोग इंजीनियरिंग करके निकल रहे हैं. तो ये आपको समझना पड़ेगा, हर किसी को जॉब नहीं मिल पाती है और नहीं मिलेगी, ये फैक्ट है. अगर देश में से 1 लाख अगर सिविल इंजीनियर निकलते हैं तो कोई भी ऐसा देश नहीं जहां पे 1 लाख, अपना देश नहीं, कोई भी देश जहां 1 लाख नौकरी बैठी हो कि आइए, नो. 1 लाख में से 1,000 साल भर में निकलेगी, तो क्या आप उस 1,000 में हो, तो आपको चेक करना पड़ेगा. तो गेट साल में एक बार एग्जाम होता है, वो क्रैक करते हो तो आपको इससे रैंकिंग के हिसाब से आपको कौन सा IIT, कौन सा NIT मिलता है, वहां पे आप अपने आपको नैरो डाउन करते हो, तो वो होता है गेट. सेकेंड ऑप्शन आता है पब्लिक सर्विस अंडरटेकिंग, PSU जिसको बोलते हो. PSU होता है जो गवर्नमेंट भी नहीं रहता है और प्राइवेट भी नहीं रहता है और वो बीच का रहता है,
ठीक है, उसके जैसे आप भेल है, गेल है, सेल है, ओएनजीसी है, आईओसीएल है, नवरत्न जो कंपनियां कहलाती हैं, पीएसयू रहती हैं, उनका भी पहले डायरेक्टली वो लोग कॉलेजेस में जा जाके इंटरव्यू लेते थे और अपना एग्जाम कंडक्ट कराते थे, बट पिछले 5-6 सालों से उन्होंने पैटर्न चेंज कर दिया। अब जितने भी पीएसयूज हैं, पीएसयू सारे एग्जाम लेते हैं गेट के थ्रू ही, एक एग्जाम देते हो आप गेट, गेट से ही आपका डिसाइड होता है रैंक से। उस समय गेट करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है, या तो हायर स्टडीज करना है तो एमटेक पीएचडी में एडमिशन लोगे अपने रैंक के हिसाब से, लेकिन गेट के बाद दूसरा ऑप्शन रहता है आप पीएसयू ज्वाइन करो, भेल गेल सेल जितने भी हैं, ओएनजीसी वगैरह, ये सेमी गवर्नमेंट कहलाते हैं। और आज की डेट में जो मैक्सिमम लोग गेट देते हैं वो कम लोग देते हैं एमटेक वगैरह के लिए, मैक्सिमम लोग पीएसयू के लिए देते हैं, क्योंकि उनकी रैंक इतनी अच्छी नहीं आती है तो वो लोग पीएसयू छोड़ देते हैं, बट कुछ करना है इसलिए वो लोग एमटेक कर लेते हैं। तो दे आर डूइंग द मास्टर्स इन टेक्नोलॉजी। सो दीज आर द टू टॉप प्रायोरिटीज यू शुड हैव आफ्टर योर इंजीनियरिंग, जॉब तो चाहिए आपको, ठीक है। तीसरा आता है, अगर किसी को मन लगता है कि मैनेजमेंट में जाना चाहिए, तो ऐसा नहीं कि इंजीनियरिंग के बाद ऑप्शंस नहीं है, इंजीनियरिंग के पास आपको मैनेजमेंट अगर स्किल अच्छा आता है, तो जैसे कि आप चेतन भगत को जानते होगे, चेतन भगत को जानते हो कि नहीं जानते हो, जानते होगे पक्का है, रिनॉर्ड है, चेतन भगत भी अपने आप का एक आईआईटीएन है, लेकिन उसको आईआईटी करने के बाद उसको लगा नहीं यार मेरा स्किल सही नहीं है, मैं इंजीनियरिंग में मैनेजमेंट करके मैनेजमेंट करूँ चीजों पर, मतलब जैसे होता है ना कंपनी का मालिक बन जाना, मैनेजर बन जाना, प्रोजेक्ट का मैनेजर बन जाना, तो मैनेजर कैपेसिटी अगर होती है तो उसको सिखाया जाता है मैनेजमेंट कॉलेजेस में। तो मैनेजमेंट करने के लिए आपको कैट का एग्जाम देना पड़ेगा। तो चेतन भगत ने पहले आईआईटी से किया अपना बीटेक, उसके बाद वो कैट का उसने एग्जाम क्वालिफाई किया और अच्छे से आईआईएम अहमदाबाद जो कि टॉप में चलता है इंडिया के अंदर उसको क्रैक किया। फीस मालूम है कि मैनेजमेंट की फीस जो होती है 25-30 लाख सालाना होती है, 2 साल का 60-70 लाख रुपए देना पड़ता है, इतना पैसा किसी के पास नहीं होता है, इसलिए लोग बचते हैं। बट आपको ये खुशी होनी चाहिए भारत सरकार के जो बैंक हैं, आपको पैसे की चिंता नहीं करना है, अगर आपको कोई सा भी आईआईएम मिल रहा है तो बैंक अपने आप लोन देगा आपको, और आपको खुशी होनी चाहिए 70 लाख आपने 2 साल में लगाए हैं तो आपका पैकेज जो होता है इनिशियली 10 करोड़ 15 करोड़ पैकेज स्टार्ट होता है। तो चेतन भगत फिर अपना क्वालिफाई करके फॉरेन में उसको नौकरी लगी, वहां से उसने अब छोड़ दिया, वो भी बैंक में बहुत बड़ा बैंकर है वो। तो आपके पास मैनेजमेंट की अगर स्किल है तो वो आप कैट का एग्जाम देना पड़ता है, वो भी साल में अभी शायद एक बार हो रहा है, पहले 2 बार होता है साल में, तो उसमें भी टॉप में आईआईएम चलते हैं, एक्सेलराइज चलते हैं और भी सबऑर्डिनेट्स हैं, बहुत सारी चीजें। तो मैनेजमेंट अगर करना है कि मुझे मैनेजर बनना है कंपनी का, तो कंपनी का मैनेजर ऐसे नहीं बन जाएगा, यू शुड हैव सर्टिफिकेट, तो सर्टिफिकेट में आपको मैनेजमेंट का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आईआईएम होता है। और पार्ट टाइम में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा इन मैनेजमेंट करके बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं, वो चल सकते हैं। फोर्थ ऑप्शंस एंटरप्रेन्योरशिप, मैं बता चुका हूं, कई लोग होता है मुझे इंजीनियरिंग करने के बाद मुझे खुद का कुछ करना है, जब खुद का कुछ करना है तो उसके लिए होता है एंटरप्रेन्योर बनना। तो आज के डेट में एंटरप्रेन्योर बहुत अच्छा ऑप्शन है आप लोग के लिए कि खुद का कुछ करना, किसी के अंडर में काम करने से बढ़िया है। अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं है, कई बार बोलते हैं प्राइवेट में किसी के काम करने में मजा नहीं है, तो वो अपना एंटरप्रेन्योर बन सकता है। खुद कुछ करो, अपने लोग अंडर में 10 लोग को नौकरी दो, यू शुड हैव सच कैपेबिलिटी। बट एंटरप्रेन्योरशिप इज ए चार्मिंग नाउ इट इज, गवर्नमेंट इज सपोर्टिंग, गवर्नमेंट इज गिविंग फंडिंग इफ यू हैव ए सॉलिड प्रूफ आइडिया व्हाट यू वांटेड टू बी। बहुत सारे ऐसे हैं कि फंड ले चुके हैं लेकिन सक्सेस नहीं हुआ, तो आज वो लोन नहीं चुका पा रहे हैं। इतना आसान नहीं है सबको जो दिखती है चीजें। ऑप्शन फिफ्थ इज द कैंपस प्लेसमेंट, कैंपस प्लेसमेंट यस वेरी इंपॉर्टेंट, पीपल आर आस्किंग, आप में भी क्यूरियोसिटी होगा कि फर्स्ट ईयर में आए हैं सर हमारा प्लेसमेंट होगा कि नहीं, डोंट आस्क मी दिस रिडिकुलस क्वेश्चन, प्लेसमेंट होगा कि नहीं ये मैं नहीं बता पाऊंगा, ये आपको अपने 4 साल के अंदर खुद ये कॉन्फिडेंट डेवलप करना है कि मेरा प्लेसमेंट होगा, आई हैव दिस स्किल दैट स्किल सो आई शुड गेट प्लेस्ड, एंड द कंपनीज आएंगी कि नहीं आएंगी इट डिपेंड्स अपॉन द रेपुटेशन ऑफ द कॉलेज, एंड रेपुटेशन ऑफ कॉलेज इज डायरेक्टली डिपेंडेंट अपॉन यू स्टूडेंट्स, इफ योर परफॉर्मेंस इज वेल, कॉलेज इज गेटिंग नेम्ड रिनाउड, तो डेफिनेटली कंपनीज विल कम, मेरे कहने से कंपनीज नहीं आ जाएगी, अगर आप में स्किल नहीं है तो कंपनीज मेरे को इंसल्ट करके जाती है सर आप में बच्चे में ये स्किल नहीं है, तो इट एम्बेरेस मी एज वेल एज एम्बेरेस सिचुएशन फॉर द इंस्टीट्यूशंस। So never ask, क्योंकि
फर्स्ट ईयर में आते हमारी क्यूरियोसिटी की प्लेसमेंट, अरे भाई प्लेसमेंट पांचवे चौथे साल की बात है और आप फर्स्ट ईयर में हो, व्हाई यू आर टॉकिंग अबाउट द प्लेसमेंट? एंड प्लेसमेंट इज कनेक्टेड विथ योर स्किल, अगर आप में स्किल है तो नौकरी भी मिलेगी, प्लेसमेंट भी होगा, तो डोंट वरी अबाउट दैट. सो वी टुगेदर हैव टू वर्क इन दैट डायरेक्शन. यस, अब अच्छी कंपनी लानी है, फ्लिपकार्ट लाना है, अमेजन लाना है, वो आईआईटी में जाती है, अभी हमारे स्टेट कॉलेज में नहीं पहुंच पा रही है, तो क्यों नहीं पहुंच पा रही है? यू हैव टू फिगर इट आउट, हमारे में क्या कमी है. एक मैं आपको बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर है सुमित अग्रवाल, एक व्यापार नाम का एक ऐप है, व्यापार नाम का वेबसाइट चलती है, बहुत पॉपुलर है, तो ये एक इंजीनियर है बाय प्रोफेशन, ही इज द सॉफ्टवेयर इंजीनियर. सब कुछ छोड़ छाड़ दिया, नहीं मुझे खुद का कुछ करना है, उसने अपना ऐप बनाया. हमारे ही बीच में आप ही के सीनियर्स है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने इंजीनियरिंग करने के बाद वेबसाइट डेवलप कर रहे हैं, वेबसाइट डेवलप करने के बाद बहुत सारा पैसा कमा रहे हैं आज की डेट में. तो यू शुड बी एंटरप्रेन्योर, तो एंटरप्रेन्योर में रिस्क भी है, चैलेंजेस भी है और मजा भी है, खुद का कुछ करोगे. जैसे फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट क्या है, फ्लिपकार्ट ने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले उसने क्या किया, जो हम लोग भीड़ भाड़ में जाके शॉपिंग करते थे उसको हटा के घर में आज आराम से घर बैठे बैठे ऑनलाइन बुकिंग किया, आपका आ गया. तो एक टेक्नोलॉजी है, किसी की सोच का नतीजा है ना ये. उस प्लेटफॉर्म को बनाने के लिए इंजीनियर लगे होंगे ना, सॉफ्टवेयर इंजीनियर लगा होगा, ऐप बनाने के लिए दिमाग लगा होगा, एल्गोरिथम्स लगी होंगी. तो फ्लिपकार्ट ने कुछ ला के दिया ना आपको. पेटीएम ने क्या किया, सबसे पहले पेटीएम आया था तो पेटीएम क्या करा था, आपके कैश की प्रॉब्लम को सॉल्व किया उसने. सो दीज आर द एप्लीकेशन, फ्लिपकार्ट, अमेजन. अब सब सोचो सर ने हमें भी फ्लिपकार्ट बनाना, क्यों फ्लिपकार्ट में ही है, अरे व्हाई यू आर थिंकिंग इन दैट कॉपी पेस्टिंग एंड दिस डायरेक्शन, थिंक समथिंग व्हाट हैड नॉट डन. जो फ्लिपकार्ट में जो कमियां हैं उसको फाइंड आउट करो, उसमें क्या प्रॉब्लम्स आती है, अमेजन में क्या प्रॉब्लम है, आपके मोबाइल्स में क्या प्रॉब्लम है. मोबाइल रोज नए आ रहे हैं, आज नया मॉडल, अगले दिन नया मॉडल विद न्यू फीचर्स, अगले दिन फिर नया मॉडल विद न्यू फीचर्स. व्हाई? बिकॉज एवरी डे लाइफ इज चेंजिंग, टेक्नोलॉजी इज चेंजिंग, सो पीपल आर चेंजिंग द टेक्नोलॉजी. कहां पे हम 2G पे थे, आज 5G की बातें कर रहे हैं, तो 5G में ऐसा क्या है. पीपल आर कंटिन्यूसली थिंकिंग, रिगरसली थिंकिंग, दैट्स वाई दे आर द एंटरप्रेन्योर, दैट्स वाई दे आर द इंजीनियर्स, दे हैव थिंकिंग कैपेबिलिटी. हम लोग केवल मोबाइल यूज कर रहे हैं, मोबाइल में यूज कर रहे हैं, 3G सिम चाहिए, 4G सिम चाहिए, अरे भाई जी का फुल फॉर्म भी नहीं पता आपको, 2G में अंतर क्या है, 3G में अंतर क्या है वो नहीं पता आपको. तो यू हैव टू थिंक, नाउ यू आर इंजीनियर, यू डू नॉट ब्लेम द एक्सक्यूज गेम कि मेरे पास ये नहीं है सर, हम गरीब हैं. ना गरीब अमीर कॉलेज के बाहर, कॉलेज के गेट के अंदर, यू ऑल आर इक्वल स्टूडेंट्स विद इंजीनियरिंग फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स. मैं अगर गरीब अमीर में फर्क करके क्या क्लासेस पढ़ा सकता हूँ, नहीं पढ़ा सकता ना, तो वाई यू आर सेइंग गरीब अमीर, बिकॉज वेन यू आर एंटर इन द क्लास रूम यू ऑल आर द स्टूडेंट्स ऑफ इक्वल फ्रेम बेंचमार्क. अगर मैं अगर गरीब अमीर इंटेलिजेंट पुअर करने लग जाऊंगा तो मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा. यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस. सो ट्राई टू अवॉइड ब्लेम गेम. सोचिए कैंपस प्लेसमेंट जो कि कॉलेज से होगा, जिसमें नौकरी मिलेगी उस कंपनी में, कंपनी कौन सी आएगी डिपेंड्स करता है कि गूगल आएगी कि IBM आएगा कि HCL आएगा कि प्रिज्म जॉनसन सीमेंट आएगा, दैट डिपेंड्स रिक्वायरमेंट्स पे. नेक्स्ट ऑप्शन आता है बिकम द एक्सपर्ट. इंजीनियरिंग करने के बाद इतना अच्छा स्किल डेवलप कर लीजिए, आप एक्सपर्ट बन जाइए, आप एडवाइस दीजिए. डाटा साइंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आज की डेट की रिक्वायरमेंट है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे पकड़ बना लीजिए आप, आपको लोग एज एक्सपर्ट रखें, सलाह लें. गवर्नमेंट भी होती है, गवर्नमेंट में क्या करता है, सलाहकार होते हैं, सेक्रेटरीज होते हैं, वो चलाते हैं कंट्रीज को, तो सलाह देते रहते हैं मिनिस्टर्स को, सांसद को, विधायक को. तो वो सलाह जब भी बनने के लिए उसको आपको एक्सपर्ट बनना पड़ेगा ना, यू शुड बी सर्टिफाइड एक्सपर्ट इन ए पर्टिकुलर फील्ड, जो भी फील्ड आपका होगा. एक बहुत सारे लोग सिविल सर्विसेज में जाते हैं, सिविल सर्विसेज IES भी होता है इंजीनियरिंग के लिए अगर देखोगे तो, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज साल में एक बार होता है, और कुछ लोग IAS बनते हैं. एक मैंने मीडिया का क्लिप हाईलाइट किया है, मीडिया क्लिप हाईलाइट किया, देखिए क्या लिखा उस क्लिप में, मेजोरिटी ऑफ IAS रिक्रूट्स आर इंजीनियर और जस्ट ग्रेजुएट्स नॉट डोमेन एक्सपर्ट. यानी कि IAS बनने के लिए किसी एक्सपर्ट की जरूरत नहीं है, वो IAS जो है अगर 100 हो रहा है, 100 में से 60% आज की डेट में इंजीनियर्स ही हैं और ग्रेजुएट्स हैं. आप बैंक जाइए, आधे से ज्यादा लोग बैंक में आज नौकरी कर रहे हैं, कौन है, देखिए जाके वहां पे इंजीनियर्स भरे पड़े. तो इंजीनियर्स जहां भी जाएंगे, बॉलीवुड दिखा दिया आपको मैंने, पॉलिटिक्स दिखा दिया आपको मैंने,
बैंक देख लीजिए, आईएएस देख लीजिए, ऐसा कोई सेक्टर नहीं जहां पे इंजीनियर्स नहीं पहुंच पाया है। तो आप पास देख लीजिए आज स्कोप्स इतने सारे हैं, इतने सारे स्कोप्स में आपको कहां जाना है, यू शुड बी केयरफुल। सिविल सर्विसेज बहुत चार्मिंग है, बहुत अच्छी जॉब है, रिस्क भी बहुत ज्यादा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज्यादा है। तो उसके बारे में अगर सेपरेटली एक घंटे के अंदर मैं नहीं बता सकता हूँ, कुछ पर्सनल पूछना है तो वेन एवर यू विल बी इन द कॉलेज, वेन एवर आई विल बी फ्री, देन वी विल टेक द सेपरेट डिस्कशन ऑन थिंग्स। सो ऑप्शंस देख, सिविल सर्विस, एंटर इन द प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर मतलब गवर्नमेंट जॉब के अलावा प्राइवेट कंपनीज जो बहुत सारी होती हैं, देश में सारा काम लगभग प्राइवेट कंपनीज काम कर रही हैं। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, लेट से पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट है पीडब्ल्यूडी, तो पीडब्ल्यूडी काम नहीं करती है, वो अपने नीचे प्राइवेट कंपनी रखती है, ठेकेदार रखती है, वो काम करती है। तो कंपनीज जो भी है, बीएसएनएल है, उस अपने नीचे सबऑर्डिनेट्स रखते हैं वो लोग। तो प्राइवेट कंपनीज जैसे आप अंबानी की रिलायंस देख लो, मोबाइल कंपनी में कितना, एक गवर्नमेंट है बीएसएनएल, बाकी कितने हैं एयरटेल जियो वोडाफोन, प्राइवेट कंपनीज है ना। वो टेलीकॉम की बात हुआ, इसी तरह सिविल मैकेनिकल में जो भी है, टाटा कंपनी हुई, मारुति कंपनी हुई, ये सब प्राइवेट कंपनीज है, तो रेपुटेड कंपनीज है। सॉफ्टवेयर में आपका गूगल हो गया, विप्रो हो गया, एचसीएल हो गया, महिंद्रा हो गया, महिंद्रा टेक हो गया, ये सारे ऑप्शन है आपको। तो प्राइवेट कंपनीज, ऐसा नहीं प्राइवेट में जाना बेकार होता है, मेरी समझ से प्राइवेट इज ए गुड ऑप्शन इफ यू कैन थिंक, इफ यू हैव अ स्किल, इफ यू वॉन्ट टू ग्रो, if you want to utilize your skill whatever you have learned in the engineering, go for the private job where you can boost yourself, and there is a tremendous opportunities for upgradation in term of money, in term of fame, in term of fame I can say. कोई धीरूभाई अंबानी है, मुकेश अंबानी है, टाटा रतन सुनते हो, अडानी नाम सुन रहे हो, तो ये बड़े बड़े नेम्स कहाँ है? गवर्नमेंट में तो नहीं है, प्राइवेट में ही है ना। अच्छा काम करके उस मुकाम तक पहुंचे हैं, जिंदल तक पहुंचे हैं। सो यू कैन डू गुड, यू हैव टू थिंक, ऐसा नहीं है कुछ भी हो। नेक्स्ट वन लास्ट ऑप्शन इज नॉट बेसिकली लास्ट, फ्रॉम माय पॉइंट ऑफ व्यू इट इज द लास्ट ऑप्शन व्हिच यू कैन थिंक ऑफ, दैट इज जॉइन द इंडियन आर्म फोर्सेस। यू कैन इवन इफ यू थिंक एज एन इंजीनियर, यस आपको हवलदार नहीं बनाएंगे वहां जाके, यू विल बी इन द ऑफिसर कैडर, you will be in the officer cadre. So अगर आपको देश की सेवा करना है, अपने वतन के लिए कुछ करना है, Indian Armed Forces, Indian Armed Force doesn't mean only army on, okay? It means Air Force, Army, Navy, तीनों जो है हमारे, उनके साथ अगर काम करना है तो उसके लिए भी इंजीनियरिंग है, उसके लिए अलग से सेपरेट इंजीनियर्स के लिए, पहले नहीं होता था, उसके लिए सेपरेट एक स्कीम लेके आए हैं एसएससी टेक, टेक मतलब टेक्निकल, वेयर इंजीनियर्स कैन डायरेक्टली अप्लाई, एग्जाम होता है, फिर शॉर्टलिस्ट होता है, इंटरव्यू होता है, फिर सिलेक्शन होता है, एंड यू विल बी गेटिंग, आपको ऑफिसर कैडर पे मिलता है, ये ऑफिसर कैडर की रैंक मिलती है। सो दिस इज व्हाट आई कैन समराइज, व्हाट आर द ऑप्शंस यू कैन हैव आफ्टर द फोर ईयर ऑफ योर इंजीनियरिंग। बट आपको अभी से सोचना पड़ेगा, लोग क्या करते हैं सर, सोचेंगे बाद में, भी तो इंजीनियरिंग कर लें, चार साल सोचता हमने किया क्या, फिर एक साल सोचते हमको करना क्या है, फिर वो एग्जाम चूज करते हैं, अच्छा हमको गेट करना है तो गेट का फॉर्म भरना स्टार्ट करते हैं, दो साल उसमें मेहनत करते हैं, फिर लगता है नहीं यार गेट में तो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, दूसरा ऑप्शन चूज करते हैं, फिर तीसरा ऑप्शन चूज करते हैं। तो उस दरमियान होता क्या है, यू विल वेस्ट योर 4 or 5 years। अगर उस 4 या 5 साल को अगर बचाना है तो यू हैव टू थिंक नाउ एंड एक्ट नाउ, नॉट थिंक नहीं ओनली एक्ट। यस नाउ आई एम वेरी गिविंग यू ए वेरी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल, इंजीनियरिंग एंड कैंडी। कैंडी मतलब समझ लीजिए टॉफी है, इंजीनियरिंग है। तो कई लोग बोलते हैं सर मैं सिविल इंजीनियर हूं, मुझे सॉफ्टवेयर क्यों पढ़ना चाहिए? सॉफ्टवेयर वाला बोलेगा मुझे सिविल से क्या लेना देना, सिविल वाला तो ईटा पत्थर पड़ता रहता है। मैकेनिकल वाले को बोलता मैं मैकेनिकल, मुझे मैकेनिकल के कोर्सेज से मतलब है, मुझे कोडिंग की क्या जरूरत है? यस और नो? दिस इज रॉन्ग, दिस इज पर्टिकुलरली रॉन्ग। आप आईआईटी में जाके देखिए, एक सिविल इंजीनियर है वो सॉफ्टवेयर की कोर्सेज करता है और सॉफ्टवेयर का प्रोग्रामिंग करता है। बस सिविल की चीजें जो है मैंने जो पढ़ी है, जो मैंने इंजीनियरिंग में पढ़ी सिविल इंजीनियरिंग की, उसकी कोडिंग कौन कर सकता है? जब तक मैं कोडिंग नहीं सीखूंगा, यानी कंप्यूटर की स्किल मैं नहीं सीखूंगा, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो सॉफ्टवेयर वाला कोडिंग किसका बनाएगा? अरे किसी इंजीनियर्स का ही तो बनाएगा, या मैकेनिकल के लिए बनाएगा या फिजिक्स वाले के लिए बनाएगा। तो उसको दूसरे डोमेन का एक्सपीरियंस चाहिए कि नहीं चाहिए? तो एक एग्जांपल देते हैं,
how engineering involved in creation and sale of the candy. देखिए एक एग्जाम्पल है कैंडी, कैंडी मतलब टॉफी है, तो टॉफी बनाने के लिए बनने के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का रोल क्या है, समझिए मैं एक सिंपल एग्जाम्पल दे रहा हूँ, टॉफी जो सिंपल है तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर डिजाइन एंड रेगुलेट्स द इलेक्ट्रिसिटी थ्रू आउट द कैनो, यानी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर क्या करेगा, जहाँ पे टॉफी बनाना है, कैंडी बनाना है, वहां पे उसकी इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट जो है, उसकी इलेक्ट्रिसिटी जो भी रिक्वायरमेंट है उसको समझेगा, उसको मेंटेन करेगा थ्रू आउट द प्लांट। तो नहीं ऐसा नहीं कि टॉफी बनाना है, टॉफी तो केमिकल वाले का काम है, किसी दूसरे का काम है, छोटी कंपनी का काम है, तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का रोल कहाँ है। अरे भाई इंजीनियरिंग ही तो लगाने को दिन रात चला देगा फैक्ट्री में, लेकिन एक ऑप्टिमाइज वे में इलेक्ट्रिसिटी का कितना रिक्वायरमेंट है वो कौन बताएगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। ठीक है, कैंडी बनाना है उसमें इंजीनियरिंग लगा रहे हैं हम लोग। ठीक है, नेक्स्ट, ये था इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का योगदान। अब है कंप्यूटर, भाई साहब कंप्यूटर इंजीनियर बोलेंगे उसका क्या क्या योगदान है। सर कंप्यूटर इंजीनियर डिजाइन द डिवाइस टू मॉनिटर एंड मैनेज द क्रिएशन, वो कुछ काउंटर बना देगा, कुछ कोडिंग करेगा कि कितने कैंडीज बनी है, मॉनिटर करेगा, कुछ टूल बनाएगा, कुछ ऐप बनाएगा कि टॉफी प्रोड्यूस हो रही तो कितनी बन रही है, उसका काम है ये। नेक्स्ट, केमिकल इंजीनियर क्या है, अरे यही तो मेन प्लेयर है, केमिकल इंजीनियर क्या करेगा, एग्जैक्ट कॉम्बिनेशन लगाएगा, खट्टा बनाना है कि मीठा बनाना है, कौन सा केमिकल फ्लेवर देना है, मिंट डालना है कि ज्यादा क्या डालना है, तो एग्जैक्ट कॉम्बिनेशन क्या है वो केमिकल इंजीनियर डिसाइड करेगा। नेक्स्ट, मैकेनिकल इंजीनियर क्या करेगा, जिस मशीन में कैंडी बननी है मशीन कौन डिवाइस बनाएगा, बट नेचुरल है मैकेनिकल इंजीनियर ही बनाएगा, तो मैकेनिकल का रोल है वहां। एनवायरमेंटल का क्या रोल है सर, यानी सिविल इंजीनियर है तो एनवायरमेंटल स्पेशलिस्ट का क्या काम है, सर एनवायरमेंटल इंजीनियर जो एंश्योर करेगा, क्या करेगा कि सही मात्रा में अच्छा पानी जा रहा है उसमें और अच्छा हवा जा रही हो प्लांट के अंदर, ताकि वो एनवायरमेंट वहां का क्लीन रहे तभी। ठीक है, नेक्स्ट, ये एनवायरमेंटल इंजीनियर का काम है एंश्योर करना। इंडस्ट्रियल इंजीनियर जो कि मैकेनिकल का पार्ट ही है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का ही पार्ट है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, वो क्या करता है, इंडस्ट्रियल इंजीनियर एनालाइज करता है कितना ऑपरेशंस है, कितना बनाना चाहिए, मार्केट में क्या सप्लाई रहेगा, क्या डिमांड है, वो इसका काम है, इंडस्ट्रियल इंजीनियर का काम है। सिविल इंजीनियर क्या करेगा, प्लांट से आपका टॉफी बन गया, उसको घर घर तक पहुंचाने के लिए क्या चाहिए होगा, रोड चाहिए होगा ना, यस डेफिनेटली रोड चाहिए होगा, उस रोड को सुगम रास्ते, अगर कैंडी बना रहे हैं रोड ही नहीं है गाँव तो पहुंचा ही नहीं पा रहा, तो उसका जो कैलकुलेशन वो बिगड़ जाएगा ना। यानी आप एक छोटा सा एग्जांपल दिया, केवल एक छोटा सा टॉफी जिसमें कोई इंजीनियरिंग नहीं है, लेकिन लगभग मैंने जो भी इंपॉर्टेंट इंजीनियर है सबका रोल गिना दिया मैंने। इन द सेम वे मोबाइल बनता है तो उसमें हर किसी का योगदान है, हर इंजीनियर का, मैकेनिक तो कंप्यूटर वाले हैं तो कंप्यूटर वाले कोडिंग तो कर लेंगे, मशीन कौन बनाएगा, बट नेचुरल मैकेनिकल, तो मशीन आपके घर तक या आपके ऑफिस तक कैसे पहुंचेगी, बाय रोड पहुंचेगी, एरोप्लेन पहुंचेगी, कैसे भी पहुंचेगी। सो यू कैन नॉट थिंक कि हमारा है हम अकेले काम कर लेंगे, नो जिसने ऐसा सोचा है वो गया सिस्टम से आउट। तो एग्रीकल्चर इंजीनियर क्या करेगा, कैंडी बनाने के लिए कितना उसको गन्ना चाहिए, उतना है कि नहीं है, तो मैं एक छोटा सा बहुत छोटा सा एग्जांपल दिया हूं जिससे कि आपको ये समझ में आ गया होगा, सोचने में मजबूर आप लोग हो गए होंगे एटलीस्ट। नहीं सर ने बिल्कुल सही कहा कि छोटी से छोटी चीज बनाने में भी हर इंजीनियर का रोल है, तो इन द सेम वे मोबाइल है, लैपटॉप है, मशीन्स है, ट्यूबवेल है, ट्यूबवेल भी तो बना रहे, तो ट्यूबवेल में कितना पंप का बनाना है, कितने एफिशिएंसी का बनाना है, आजकल सेंसर वाले हो गए हैं, कितनी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो मोटर बनाएगा आपका मैकेनिकल इंजीनियर, सेंसर बैठाएंगे आपके सेंसिंग कैपेसिटी, कोडिंग करेंगे आपके कंप्यूटर वाले, सेंसर्स इलेक्ट्रिसिटी कितनी देनी है, कितने हाउस फोर का पावर जाना ऑप्टिमाइज में, वो इलेक्ट्रिकल का काम आएगा, सप्लाई करना है उसको, लगाना है जमीन पे लगाओगे, धरती पे लगाओगे तो किस सॉइल में लगाना है, कैसा रहेगा, वो सिविल इंजीनियर। यानी कि सारा चीज एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, सिविल इंजीनियर ये नहीं कह सकता अकेला मैं काम कर लूंगा, अकेला रोड बना के क्या कर लेगा जब उस पर गाड़ी नहीं दौड़ेगी, गाड़ी वाला बना के गाड़ी क्या करेगा जब तक उसके लिए चलने के लिए रोड नहीं मिलेगी, तो सिविल मैकेनिकल तो भाई भाई हो गए हैं आप समझ लीजिए। तो उसी तरह इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर, कंप्यूटर वाला डब्बा जब तक के अंदर इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट नहीं जाएंगे, आईसी नहीं जाएगा, चिप नहीं जाएगा, तो कंप्यूटर वाले आप लोग कहां से बनाओगे, और कंप्यूटर कोडिंग कर लिया अगर आईसी वाला कुछ यूज नहीं करेगा जब तक उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते सेंसर वगैरह में। सो ऑल द इंजीनियरिंग डिसिप्लिन्स आर इंटरडिसिप्लिनरी, सो यू कैन डेवलप योर स्किल्स। अगर सिविल गलती से अगर मिल गया आपको, आपका इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि आपकी रैंक नहीं थी, आपको गलती से सिविल मिल गया, लेकिन आपको इच्छा अगर कंप्यूटर है,
So by studying civil also, you can use your skills of software and develop something. आपकी इच्छा सिविल थी, रैंक सही नहीं था, आपको इलेक्ट्रिकल मिल गया, never regret, do what you have right now and develop a potential, develop a scope, generate the scope. Next, sir. ये आपके वैरायटीज ऑफ इंजीनियरिंग डिग्रीज है, वो तो जो मैंने अभी एक कैंडी का एग्जांपल दिया आप लोगों को समझ में भी आया होगा. तो इसमें इसके अलावा बहुत सारे लोग का योगदान है, एरोस्पेस इंजीनियरिंग होती है, सेरामिक इंजीनियरिंग होती है, मटेरियल्स इंजीनियरिंग, न्यूक्लियर, सॉफ्टवेयर, बायोमेडिकल, एन नंबर ऑफ इंजीनियरिंग ब्रांचेस नाउ इट इज. बहुत आज के टाइम में कोविड के टाइम सबसे ज्यादा इंजीनियरिंग जो उभर के आया है, सबसे ज्यादा ग्रोथ किसी सेक्टर ने किया है वो है बायोमेडिकल. तो बायोमेडिकल कहने के लिए तो मेडिकल वाले हैं, लेकिन वो स्टेथोस्कोप कौन बनाएगा, इंस्ट्रूमेंट कौन बनाएगा, बड़ी बड़ी एमआरआई की मशीन जो बनती है, एमआरआई की मशीन कौन बनाएगा, मैकेनिकल. लेकिन मशीन बनाने के लिए भी साइंस चाहिए होती है, आपको ये पता होना चाहिए. एमआरआई के अंदर जो रेज चलेंगी, रेज कहां से डिस्ट्रीब्यूट होंगी, कौन सी रेज है, आप पढ़ते हो सारा अल्फा बीटा गामा, कौन सी हार्मफुल रेज है, कौन सी न्यूक्लियर रेज है, कौन सी रेडिएशन है, एक्सरे करते हो, एक्सरे का फुल फॉर्म पता होना चाहिए आपको, उसके अंदर कौन सी रे निकलती है, एक्स रे है ना, किसी रे से डेवलप होती है, उसका फोटो देखता है फिर डॉक्टर समझता है. तो डॉक्टर हमारे बिना, इंजीनियरिंग के बिना भी वो काम नहीं कर पाएगा जब तक उसको आप मशीन प्रोवाइड नहीं करा पाओगे. सुई डॉक्टर नहीं बनाएगा, अल्टीमेटली बनाएगा प्लांट के अंदर, मैकेनिकल वाली सुई बनाएंगे, केमिकल्स उसको केमिकल इंजीनियर देगा, डॉक्टर कुछ नहीं कर सकता है जब तक इंस्ट्रूमेंट नहीं हो. तो ये यानी कि मेरा ये कहना है कि ये इंजीनियरिंग बहुत वाइड डाइवर्सिटीफाइड अगर आप समझो चीजों को, तो आपको अब तक ये समझ में आ जाना चाहिए व्हाई शुड आई बिकम एन इंजीनियर. पहला, इन्वेंट न्यू थिंग, थर्ड, इंजीनियरिंग इसलिए करना है ताकि मैं फ्यूचर में न्यू थिंग्स इन्वेंट कर सकूं, ताकि कंप्यूटर गेम्स बना सकूं. कंप्यूटर गेम्स बनाओगे, बच्चों में क्रेज आज की डेट में, बहुत बढ़िया. मैं ऐसा कुछ करूं सर ताकि लोग का डिजीज है, डिजीज डायग्नोस कर सकूं सर मैं. कोविड में क्या है, एक सेंसर डेवलप कर दिया, सेंसर में आपका इतना इतना कुछ वैल्यू आ गया तो बता देता इसको कोरोना है. इतना थर्मामीटर है, थर्मामीटर आपको बता देता है, उसके अंदर मर्क्यूरी मूव करती है वो बता देती है. तो डॉक्टर ने क्या किया है, एक थिंग्स इन्वेंट किए ना. इंजीनियर बताएगा सर टेम्परेचर का रोल है, टेम्परेचर मेल्ट हो जाएगा गर्म की वजह से तो उससे पता चल जाता है कितना टेम्परेचर है. वे टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट में इतने सारे इश्यूज है, प्लास्टिक है, शॉर्टेज ऑफ क्वालिटी वाटर का इश्यूज है, एनवायरमेंटल का इश्यूज है, उसको कैसे ओवरकम करोगे, सेंसर्स बनाओगे, टेक्नोलॉजी लाओगे, ट्रैफिक की समस्या है उसको कैसे सॉल्व करोगे. तो आपको अपना स्किल यूज करना है. न्यू सोर्सेज ऑफ एनर्जी कैसे डेवलप करोगे, पहले लोग कुछ नहीं सोचते थे, लिमिटेड सोर्सेज थे, अब अनलिमिटेड सोर्सेज जनरेट करने पड़ रहे हैं. जैसे कि लोगों के पास जैसे जैसे मालूम पड़ रहा है पेट्रोल प्राइस महंगा होते जा रहा है, तो गाड़ी तो सबके पास रहेगी लेकिन पेट्रोल नहीं रहेगा. तो यू शुड बी थिंक फॉर अल्टरनेटिव. तो लोग इलेक्ट्रिकल इंजन पे काम कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल इंजन आ रहा है. तो यू हैव टू थिंक थ्रू आउट योर कोर्सेज वॉट एवर थिंग्स आई हैव हाइलाइटेड. अगर आपको ये सब सोचोगे तो डेफिनेटली यू विल बी समथिंग डिफरेंट फ्रॉम द भीड़. अब भीड़ से अलग हो जाओगे, भीड़ से अलग हो गए तो पक्का नौकरी है. नौकरी की चिंता नहीं करना, नौकरी की चिंता वही करता है जिसने कुछ सीखा नहीं है. अगर नौकरी की चिंता करोगे और पढ़ोगे नहीं तो कुछ नहीं हो सकता. फिर ब्लेम ही करते रहना कि इंजीनियरिंग में कोई स्कोप नहीं है, किसने का स्कोप नहीं है, मैंने तो इतने सारे स्कोप दिखा दिया. यू शुड ऑल्सो ट्राई टू लर्न, स्कोप जनरेट करो. स्कोप होता थोड़ी ना, स्कोप जनरेट भी किया जाता है कई बार, जनरेट करो. कादर खान अगर रोता कि मेरे पास इंजीनियरिंग है, मेरे पास नौकरी नहीं, तो आज नहीं ना बड़ा होता. सुशांत सिंह बोलता तो रोता तो कुछ नहीं होता है. अब्दुल कलाम जी की कहानी तो सबने सुनी है ना, कहां से कहां पहुंचे हैं. तो दे नेवर रिग्रेट, क्या चाहिए था उन्होंने वो अचीव किया है. क्या चाहिए वो? आप स्कोप जनरेट कीजिए. दिस इज व्हाट द इंजीनियर इज. इंजीनियर बहुत जुगाड़ होता है, इतना पता है. पढ़ाई पर आ जाए अपनी, सही से यूज कर ले अपने स्किल्स को, तो ही कैन अचीव व्हाट ही वांटेड टू बी. Use the latest technology. अब पुराने टेक्नोलॉजी हम लोग आज की डेट में हमारी प्रॉब्लम क्या पता है आपको, सिलेबस जो हमारा बहुत पुराना है. मार्केट में जाओगे वो उसकी जरूरत ही नहीं है. हम लोग कहाँ पाइथन सीख रहे हैं, कहाँ आर सीख रहे हैं, और आज भी हमको फिर ओरैकल में बेसिक C++ सिखाया जा रहा है. तो हम लोग आगे जा चुके हैं, एंड्रॉयड की बात कर रहे हैं, वेब डिजाइनिंग में भी अच्छी अच्छी चीजें कोडिंग पे आ चुके हैं, PHP पे भी काम करना है, किस पे काम करना है, मैकेनिकल में भी एडवांसमेंट आ चुकी है. कि ट्रेडिशनल हम वो जो चल रहा था डर रहा उस पर चलते रहे कि आगे कुछ नया सोचें. गाड़ी में क्या चाहिए, गाड़ी में आजकल एडवांसमेंट चाहिए, एफिशिएंसी चाहिए.
अब ये इस पे काम करो ना कि भाई लोग महिंद्रा जो कार बनाता है वो उसका एवरेज 14 देता है, मैं एक ऐसी कार बनाऊंगा जो कि 20 का एवरेज देगा। आप ऐसा काम करो ना, जिस दिन आपने 20 पे काम किया सबका मार्केट सेल बंद हो जाएगा, आपकी गाड़ी बिकेगी, और जिस दिन ऐसा काम किया आप छा जाओगे और रातों रात बड़े इंजीनियर बन जाओगे आप। ठीक, उसके लिए सोचना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। इम्प्रूव द वर्ल्ड, अपने अराउंड पूरे वर्ल्ड को इम्प्रूव करो। तो वुड आई लाइक इंजीनियरिंग, आपको लाइक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? सो वाइल डूइंग इंजीनियरिंग यू शुड डू यू एंजॉय नोइंग हाउ थिंग्स वर्क्स, हाउ यू थिंक ऑफ न्यू और बेटर वेज टू थिंकिंग, आपको सोचना पड़ेगा। डू यू गेट गुड ग्रेड्स, आपको इट डजंट मैटर, नेवर कंपेयर योर सेल्फ विद द ग्रेड्स और मार्क्स विद द अदर्स। मार्क्स से कोई लेना देना नहीं किसी बड़े इंजीनियर्स का, मार्क जुकरबर्ग, अल्बर्ट आइंस्टीन, जितने बड़े बड़े रिनॉर्ड साइंटिस्ट फिजिशियंस देखोगे सब ड्रॉपआउट्स हैं। तो ड्रॉपआउट्स इसका मतलब ये नहीं कि वो फेलियर्स हैं, फेलियर्स से उन्होंने कुछ सीखा, दे हैव ग्रोन। बहुत सारे मैं आपको दिखा दूंगा 9 pointer है, स्टिल दे आर स्ट्रगलिंग टू गेट ए जॉब, इवन यू नो वेरी वेल। सो माई मोटिव इज नेवर रन बिहाइंड द मार्क्स, ऑलवेज रन बिहाइंड टू लर्न समथिंग फ्रॉम योर फैकल्टी मेंबर्स। यस, आज के जमाने में गूगल में सब कुछ है, लेकिन बहुत सारी चीजें जो गूगल है नहीं दे पाएगा। अगर सब कुछ गूगल में रहता, सब कुछ अगर हार्वर्ड में रहता, तो हार्वर्ड के अलावा दूसरी यूनिवर्सिटी खुलती ही नहीं। सबका अपना अपना स्किल है। मुझे बात करनी केवल एक आदमी से, मुझे एक बात करनी है 100 आदमी से, तो मेरा परसेप्शन, द वे ऑफ टॉकिंग विल बी एंटायरली डिफरेंट। इन द सेम वे व्हेन वी आर स्टडिंग इन द गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस एंड यू आर स्टडिंग इन द प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, सो यू आर ब्लेस्ड कि आपके बहुत सारे कम पैसों में आपको एजुकेशन, अफोर्डेबल एजुकेशन मिल रही है, तो उसको यूटिलाइज करो। माँ बाप ने अगर अपना पैसा लगाया है आप में, 4 साल आपको दिए हैं, तो उसको फुलफिलमेंट करो। डोंट फुलफिल द डिजायर्स ऑफ योर पेरेंट्स, फर्स्ट यू फुलफिल द डिजायर्स ऑफ योर सेल्फ। वल्ली पैसा बाबूजी ने लगाया है, लेकिन पहले मुझे क्या करना है उस पर सोचो, बाबूजी को क्या बनाना है मेरे को, अगर उस पर सोचने लग जाओगे तो जिंदगी में नहीं कर पाओगे। एक मुकाम ऐसा आएगा बाबूजी शादी के बाद आपको छोड़ देंगे, बेटा अब तो हमारा नहीं है, तब किसकी सुनोगे? सो ऑलवेज फर्स्ट मेक डिसीजंस ऑफ योर सेल्फ, क्या करना है। नेक्स्ट, सो एडवांटेज ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री, आपका एडवांटेज क्या है अगर मैं इंजीनियरिंग कर लूं, यही एडवांटेज है, देख लीजिए ये मेरी समरी है, ये एडवांटेज इंजीनियरिंग करने का। पहला, अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज है, सैलरी है बहुत अच्छी, ग्रेट सैलरी ऑफ स्मॉल टाउन है, बिग सिटीज है, आपको इंजीनियर होगा तो अच्छे शहरों में ही काम करेगा, गांव देहात में काम नहीं करेगा। ठीक है, बड़े बड़ी कंपनीज के साथ काम करना पड़ेगा, आपको अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है लर्निंग की, वहां पे इंटरनेशनल लेवल पे भी आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी। अच्छा कैरियर है, जिसको आप बोलते हो ना सम्मानजनक कैरियर, इंजीनियर तो अच्छा होगा, बोलते ना गांव देहात में अगर कोई इंजीनियर होता तो मतलब बहुत बड़ा, अच्छा बड़े साहब है, इंजीनियर है, तो आपको रेपुटेशन मेंटेन करनी पड़ेगी आपको इंजीनियर को, चार में उसके अंदर। वर्क विद द टैलेंटेड पीपल, यू विल हैव द अपॉर्चुनिटी टू वर्क विद द टैलेंटेड पीपल ऑल अराउंड यू, बिकॉज अगर कोई कंपनी का मालिक है, अगर उसके साथ अगर आप एज ए सबऑर्डिनेट काम कर रहे हो, तो वो वहां तक कैसे पहुंचा है, यू हैव टू लर्न पहले क्या थे, कैसे किया, कैसे स्टार्ट किया, क्या क्या चैलेंजेस है। ऑलवेज लुक एट चैलेंजेस स्टोरीज, डोंट डायरेक्टली, मुकेश अंबानी इतना रातों रात अमीर नहीं बना है, उसने भी स्ट्रगल्स की है। वी नेवर सॉ द स्ट्रगल्स ऑफ एनी पर्टिकुलर पर्सन हु हैज सक्सेस इन हिज कैरियर। अगर आप भी इस मुकाम तक पहुंचे हो, तो बहुत सारे आपके भी दोस्त होंगे ना जो 12वीं के बाद इस मुकाम तक नहीं पहुंच पाए हो, तो यू शुड बी हैप्पी कि हमको गया इंजीनियरिंग कॉलेज मिल गया, बहुत को तो गया इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं मिला। यू शुड बी हैप्पी इन व्हाट यू हैव एंड फ्रॉम देयर यू हैव टू क्रिएट द अपॉर्चुनिटीज। ठीक है, हाउ कैन यू लर्न मोर अबाउट इंजीनियरिंग, अब और कैसे सर इंजीनियरिंग में ले ली, सर क्लासेस तो चलेंगी, क्लासेस तो हर कोई करेगा, बट आपको सबसे अलग कैसे रहना पड़ेगा, तो उसके लिए 3 मूल मंत्र है मेरे। पहला, स्पेंड टाइम एट वर्क विथ एन इंजीनियर, जब भी कोई नौकरी करो, कहीं भी काम करो, तो नौकरी के अलावा या फिर अपने सहयोगी के साथ, कॉलेज में हो तो टीचर के साथ, जहां पर भी हो वर्क प्लेस पे समय निकालो और
डिस्कस करो इंजीनियरिंग का, टॉक विद द कॉलेज स्टूडेंट्स. हम फालतू के बात दिन भर करते रहते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आए या नहीं आए तो हमको ये डाउट हो जाता कई बार कि नेटवर्क का प्रॉब्लम होगा. अरे भाई, चार घंटे से कोई मैसेज नहीं किया इसका ये मतलब थोड़ा आपका नेटवर्क का इशू है. नहीं किया यार सबने, लेकिन आप लोग क्या करोगे, नेटवर्क को ऑन करोगे, फिर ऑफ करोगे, मोबाइल को स्टार्ट करोगे. इतनी जिज्ञासा है कि मेरे पास ऐसा क्या होगा कि मैसेज नहीं आया. व्हाई? बिकॉज यू हैव टोटली डेडिकेटेड योर टाइम टू द मोबाइल. मोबाइल बहुत अच्छी चीज है, लेकिन मोबाइल बहुत बुरी चीज भी है. मोबाइल इज किलिंग द टाइम. मेरी मजबूरी है, मुझे एंड्रॉयड रखना पड़ रहा है, आज के समय की रिक्वायरमेंट है. अदरवाइज आई नेवर प्रिफर टू हैव अ स्मार्टफोन इन माई पॉकेट, बट ये समय की देन है इसलिए मुझे रखना पड़ेगा. नेक्स्ट, पार्टिसिपेट इन टेक्निकल फेयर, साइंस फेयर, कहीं भी कॉम्पिटिशन होता है वहाँ पार्टिसिपेट कीजिए. हार जीत अपनी जगह है, पार्टिसिपेशन करने से आपको कुछ नई सोच मिलेगी. कॉन्फ्रेंस होता है, सेमिनार्स होते हैं, वेबिनार्स होते हैं. आज की डेट में कोविड ने एक बहुत अच्छी चीज़ सिखाई है कि लोगों को घर बैठे बैठे कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सीखने को मिल रहा है. दुनिया भर के लेक्चर चल रहे हैं. आप गूगल पे कीजिए, आपका जो टॉपिक है उस पे इंटरेस्ट पे देखिए कौन लेक्चर ले रहा है आज, फ्री ऑफ कॉस्ट में लिंक दिया है, सुनिए. सुनिए से बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा. सो अल्टीमेटली एट लास्ट सक्सेस. सब कुछ कर रहे हैं किसके लिए? सक्सेस. सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ डू यू डिफाइन योर सक्सेस? हाउ डू यू डिफाइन योर सक्सेस? क्या सक्सेस आपका जो डिफाइन है ज्यादा पैसों से मेजर करोगे? विल यू काउंट योर सक्सेस इन टर्म ऑफ मॉनिटर? अगर मेरे पास 16 लाख हैं, 15 लाख हैं साल भर के, और कोई के पास 6 लाख है, तो हु विल बी द मोर सक्सेस? 16 लाख और 6 लाख? नो, नेवर नेवर जज सक्सेस बाय द मनी विच इज अर्न. इफ यू आर हैप्पी विद द 6 लाख विथ योर फैमिली, देन इट इज मोर सक्सेस देन एक क्या कहते हैं आप पैसे से. आइए से दिन भर परेशान रहता है, दिन भर पैसा सबसे ज्यादा है. पॉलिटिशियंस रिस्क पे रहता है, पैसा सबसे ज्यादा है, तो उसको क्या सक्सेस मानोगे आप? नेवर, नेवर, ही इज नॉट सक्सेस. सक्सेस इज व्हाट? व्हाट यू हैव डिफाइंड. आपका गोल था, उस गोल पे अगर पहुंच गए आप, दैट इज द सक्सेस. सक्सेस मेजर करने का अलग लोग को वही कि अगर मैं साल भर में इतना पैसा कमाऊं तो सक्सेस कहूंगा, तो दैट इज अ पैरामीटर दैट यू हैव टू चूज. सेकेंड, डू यू जस्ट वॉन्ट ए जॉब विद डिसेंट? मतलब मेरे को एक इतना पैसा मिल जाए जिसमें मैं घर अच्छे से रह सकूं, फैमिली को टाइम दे सकूं, पैसे इतने हो जिसमें मेरी जा रही फैमिली की रिक्वायरमेंट्स पूरी पूरी है. कुछ लोग इसी में खुश हैं, यस ये मेरा सुकून है यार, फैमिली को भी टाइम दे रहा हूँ. पैसे हैं लेकिन आप फैमिली को टाइम नहीं दे रहे हो, आप खुश नहीं हो, तो यू हैव टू थिंक, डू यू वॉन्ट चेंज द वर्ल्ड? क्या अगर वर्ल्ड को चेंज करोगे जब भी सक्सेस मानोगे क्या अपने आप को? ऐसा भी नहीं है. तो दीज आर द पैरामीटर्स ऑन विच यू हैव टू डिसाइड. आपका सक्सेस का पैरामीटर क्या है? तो पहला ही आज के दिन घर जाके आपको अपना गोल सेट करना है, और आपको ये डिफाइन करना है मैं अपने आप को सक्सेस कब मानूंगा. कई लोग बोलेंगे मेरी नीता अंबानी से शादी हो जाएगी तो मैं सक्सेस मानूंगा अपने आप को. यू हैव टू डिफाइन, तो टारगेट सेट कर लो, अचीव कर लो. अगर जो सेट किया टारगेट हुआ अगर अचीव होगा, दैट इज द सक्सेस, दैट इज द सक्सेस. तो डिफाइन कर लो, मुझे आज ये गर्लफ्रेंड है, मुझे इस गर्लफ्रेंड को 4 साल के अंदर पटाना है, और 6ठे साल से शादी कर लेनी है, और एक गवर्नमेंट जॉब ले लेनी है. इफ दिस इज योर पैरामीटर, यू डिफाइन दैट, यू डिफाइन दैट कि मेरे को 2 साल के अंदर ले लेना है. लेकिन उसको करने के लिए 20 साल ले लिए, उस लड़की को पाने के लिए उसके बाप का मर्डर कर दिया, दैट इज नॉट द सक्सेस, दैट इज नॉट सक्सेस. सो आई होप यू अंडरस्टैंड माई पॉइंट, वॉट आई वॉन्टेड टू बी. सो यू ऑल्सो हैव टू डिफाइन, यू मे गो आफ्टर 10 to 20 years, वेयर, कहां पे जाओगे? You set yourself for success questions. आप मैट्रिक बनाइए अपने, मेरे सक्सेस की डेफिनेशन क्या है, कि मेरे को दहेज में अगर फॉर्च्यूनर मिल जाए, मेरे दहेज में 40 लाख मिल जाए, ये आपका सक्सेस का पैरामीटर है क्या? नो. तो यू हैव टू डिफाइन कि मेरा गोल क्या है, मैं सक्सेस कैसे मानू अपने आप को. यू हैव टू थिंक, नो वन फॉर्मूला. तो यही है, सक्सेस का कोई एक फॉर्मूला नहीं है, सक्सेस पाने के लिए कोई एक मूल मंत्र नहीं है. ठीक है, नेक्स्ट. सो गेटिंग स्टार्टेड मींस व्हाट? आज से ही अपने काम पे लग जाना है, इंजीनियरिंग करनी है, ढंग से करनी है, पढ़ाई करनी है, सीखना है. आपको अपने आप को समझना है, मुझे क्या करना है. स्कोप्स मैंने आपको बता दिए हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है.
आपको वो स्टार्टअप्स क्या होता है, बिग कंपनीज क्या होती है, मैं ज़्यादा टाइम इस पर नहीं देख पाऊंगा। आपके पास यूट्यूब है, समय कम है, आप लोग का समय बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ लोग का डाटा इंपॉर्टेंट है, तो उन सबका ध्यान रखते हुए ये मैं ज़्यादा टाइटल बता दिया है। जॉब्स में क्या क्या ध्यान रखना पड़ता है आपको, वो है आप ठीक है। प्राइवेट के अपने फायदे हैं, गवर्नमेंट के अपने फायदे हैं। ये पहला जॉब, यस यस दिस इज इम्पोर्टेंट। आप पहली नौकरी कहाँ करते हो ये बहुत कुछ निर्भर करता है आपके आगे का फ्यूचर। सो योर फर्स्ट जॉब कहाँ करते हो, छोटी में करते हो या बड़ी में कंपनी में काम करते हो, इट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। सो आपको कोई कंपनी हो आपको उससे मैटर नहीं करता है, व्हाट यू आर डूइंग दैट्स मोस्ट इम्पोर्टेंट। वर्क एज हार्ड एज यू कैन, दिन रात लगा दो, यही एज है मेहनत करने का। चार साल हंसी आएगी, वैसे बाबूजी बोलते थे बेटा दसवीं कर ले सब सही हो जाएगा, दसवीं कर ली बोले बेटा बारहवीं इंटर कर ले सब हो जाएगा, अब बोलते हैं बेटा इंजीनियरिंग कर ले सब सही हो जाएगा। तो ये कंटिन्यूस मैं बोलूंगा बेटा इंजीनियरिंग करने से कुछ नहीं होगा, और आगे मेहनत कर ले तभी कुछ होगा। तो वर्क हार्ड एज हार्डर यू कैन और इट इज ए कीप कंटिन्यूइंग। अभी आप यंग हो, एनर्जेटिक हो, तो ये आने वाले 10 साल खूब मेहनत करोगे, खूब मेहनत करो, बहुत अपॉर्चुनिटीज है। ऐसा नहीं है अपॉर्चुनिटीज नहीं है, लेकिन मैंने कहा आपको अपॉर्चुनिटीज है, अपॉर्चुनिटीज बनाने भी पड़ेंगे अगर नहीं है तो भी। तो बिल्डिंग योर कैरियर ठीक है, तो आप इसमें से बहुत कुछ मैंने बता दिया, टाइम ज़्यादा नहीं है, टाइम ऑलरेडी हो चुका है, मैं 5 से 10 मिनट और आपके साथ हूँ, कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो पूछ लीजिएगा। मेरा मोटा मोटा जो ऑब्जेक्टिव था वो आप लोग को पहुँच चुका है, कम्युनिकेट हो चुका है। हो आई होप यू इंजॉयड माई लेक्चर। इफ़ यू हैव एनी क्यूरीज तो एक एक करके आप अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं, चैट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं कॉलेज में अवेलेबल हूँ, मेरा ईमेल आईडी भी कॉलेज की वेबसाइट पे दिया हुआ है, आप वहाँ से क्वेश्चन लेके मुझे ईमेल कर दें। आई प्रीफर टू आंसर ओवर द चैट बॉक्स और ईमेल रेदर देन ऑन द फोन कॉल, सो अवॉइड कॉलिंग मी रेगुलरली, ठीक है। ये अपना इथिक्स है। तो कुछ क्वेश्चंस हैं तो प्लीज, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, पेशेंसली हियरिंग मी, एंड मैनी मोर थिंग्स इज विथ मी, डेफिनेटली I will not cover in 1 hour. We will take it on at the second stage. If you have any questions, just I will be with you for another 5 or 10 minutes for the interaction. Please. अनम्यूट करके आप लोग कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। एनीवन रेज एनी क्वेश्चंस? विवेक कुमार चौधरी, यस अरुण कुमार, अनम्यूट योरसेल्फ, अनम्यूट। मनीष कुमार प्रभाकर, अनम्यूट हो जाइए पहले और अपने आप को क्वेश्चन पूछिए वन बाय वन। इंजीनियर की पहचान है पेशेंस, अगर अगला बोल रहा है तो दूसरे को सुनो। आलोक कुमार, यस प्लीज अनम्यूट। अपार्ट फ्रॉम गेट, यस सर, अपार्ट फ्रॉम गेट एंड इंडियन आर्मी, सम अदर फीचर्स, स्कोप ऑफ फीचर्स सर फॉर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स लाइक इन जॉब्स? दोबारा बोलिए, हिंदी में क्या बोल रहे हैं आप सर? गेट और इंडियन आर्मी के छोड़ के मतलब और कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज लाइक? बताया ना मैंने, 9 तो लिस्ट आउट किया ना मैंने आपको, मैंने 9 अलग अलग बताया ना आपको। कैड भी है, मैनेजमेंट भी है, एंटरप्रेन्योरशिप भी है। एग्जाम्स का क्या, ऐसा जब स्पेसिफाई तो होता नहीं ना, फिर जितने फॉर्म निकलते हैं जेई के, एई के, गवर्नमेंट के निकलते हैं, बीपीएससी निकलती है, भरते रहिए। यस सर, ठीक। नेक्स्ट हर्ष कुमार, अनम्यूट करो पहले बेटा हर्ष। हेलो सर, मेरा सवाल है कि जैसे अभी हम लोग इंटर किए हैं कॉलेज में, तो सर हम लोग को अभी क्या क्या करना चाहिए जिससे हम लोग मतलब बिगनर, तो सर हम लोग जैसे सब्जेक्ट से सब्जेक्ट के थ्रू कनेक्ट हो पाए, मतलब हम लोग को बेटर समझ में आए, बेटर लर्निंग हो सर। दोबारा बोलिए, क्या बहुत अच्छा क्वेश्चन, दोबारा बोलिए।
हेलो सर, मेरा सवाल है जैसे सर हेलो सर जैसे मेरा सवाल है कि जैसे सर हम लोग अभी नए नए आए बिगनर, हम लोग को अभी इतना नॉलेज नहीं है सर, तो हम सर मेरा सवाल है कि तुम लोग ऐसा क्या कर, मतलब हम लोग को अभी क्या क्या करना चाहिए जिससे हम लोग सर हम लोग सब्जेक्ट के थ्रू कनेक्ट हो, या फिर हम लोग मतलब सर से हम लोग अच्छा कनेक्शन बने, सर हम लोग को क्या क्या करना चाहिए सर? ओके, ये क्वेश्चन इसमें क्या करना चाहिए, करना ये नहीं, चार साल मन लगा खूब अच्छे से पढ़िए और भीड़ से अलग होना है, पढ़ेंगे तो सब तो क्लास में, भीड़ से अलग होके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखिए, जिस ब्रांच में उस ब्रांच के अच्छे इंजीनियर्स को पहचानिए, उनके स्टोरी देखिए, आपको दूसरे के स्टोरी पढ़ने बहुत अच्छा लगता है, उससे लोग इंस्पायर होते हैं, वो देखिए ज्यादा मोटिवेट होंगे आप लोग, ठीक है? चेतन भगत मेरा फेवरेट है, मैं उसको फॉलो करता हूँ, ठीक है? संदीप माहेश्वरी ऐसे कहने को कुछ नहीं है, लेकिन आज की डेट में बहुत सक्सेस है ना सर? तो पैरामीटर कुछ भी नहीं है, आप देखिए आप क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट, और कोई दूसरा क्वेश्चन, अनम्यूट होके कोई दूसरा पूछे। प्रशांत, प्रशांत अनम्यूट होके क्वेश्चन पूछिए। प्रशांत अनम्यूट हो जाइए। हाँ पूछिए। हेलो, हाँ बोलिए। हाँ सर बोल रहा हूँ, वो बीटेक फेलुअर इंसान है संदीप महेश्वरी, बट इतना सक्सेस है। तो मैंने तो ये नहीं कहा सक्सेस का, फेल से मैंने पहले किया जो कोई लेना देना नहीं है, फेल सब्जेक्ट में हुआ है, लाइफ से थोड़ी ना हुआ वो। फेलियर इन वन मैथमेटिक्स सब्जेक्ट डज नॉट डिफाइन दैट यू आर नॉट गुड इन द फिजिक्स, यू मे बी गुड इन द फिजिक्स, यू कैन बी फेल इन द केमिस्ट्री, इट हैपेंस। फेलियर इन बीटेक डजंट मीन दैट यू कैन नॉट सक्सेस इन योर लाइफ। ये तो सोसाइटी का पैरामीटर है, आप डिप्रेस हो जाते हो घर के दबाव में, घर के प्रेशर में, क्यों लेना है प्रेशर यार? वो जब ही लेते हैं जब आपके ऑप्शंस आपने बंद कर दिए हैं। या। वो सोसाइटी क्यों करता है कि मेरे को अगर मेरे को मेडिकल मेडिसिन नहीं मिला, क्यों? क्योंकि आपने एक फिक्स कर लिया ना, मेडिकल ही मेरा एम है। नो, डोंट फिक्स वन, हैव ए प्लान बी, हैव ए प्लान सी, अगर ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये। उस गर्लफ्रेंड से शादी नहीं तो सुसाइड कर लिया, अरे क्यों? दो तीन ऑप्शन में रखो ना यार, एक दो तीन, कभी सुसाइड की नौबत ही नहीं आएगी। इसीलिए सक्सेस लाइफ में भी सुसाइड की नौबत नहीं आए, फेलियर की नौबत नहीं आए, इसलिए ऑलवेज हैव प्लान ए बी सी डी। आईएएस बनना है, नहीं बन पाए इसका मतलब ये नहीं कि जिंदगी खत्म कर लो, जिंदगी में फेल हो गए, नो, प्लान बी तो है, प्लान सी तो है। कुछ नहीं हुआ तो नीतीश जी आज मुख्यमंत्री है ना जी, है ना? ऐसा थोड़ी अपने टाइम पे चाहते नहीं तो कुछ कर नहीं लेते, कर लेते हैं वो भी। अरविंद केजरीवाल तो आईआरएस है ना, तो एग्जाम क्वालिफाई करके, ऐसा थोड़ा कि इंजीनियरिंग में फेल हो गया था इसलिए आ गया। देयर आर सो मेनी एग्जांपल्स आई कैन लेट यू नो, आप में भी देखते हो बहुत सारे हैं स्ट्रगल कर रहे हैं आज की डेट में भी, कुछ सेलिब्रिटीज बन गए, कुछ नहीं बन पाए, बहुत सारे हैं यार, भीड़ में किस किस का नाम लूं आप लोग के सामने। और बोलिए, जिसको पूछना है वो अनम्यूट हो जाए और पूछे। सर हम लोग ना अभी जो बात कर रहे हैं, तो हम लोग इस फाइनेंशियल स्किल और फाइनेंशियल डेवलपमेंट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, ये भी एक जरूरी एस्पेक्ट हो सकता है बात करने का। किस चीज का बेटा? सर फाइनेंशियल स्किल हो सकता है, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस हो सकता है, फाइनेंशियल डेवलपमेंट हो सकता है। फाइनेंशियल? यस सर। हाँ इट कैन बी, इट कैन बी। ये तो आपका बोला ना एंटरप्रेन्योर का पार्ट हो गया है, ये टेक्निकल का पार्ट नहीं है। फाइनेंशियल जो सीए वाले ज्यादा पढ़ते हैं तो ये टेक्निकल का पार्ट नहीं है, तो मैं टेक्निकल पार्ट में नहीं बोल सकता हूँ, बट इफ यू वांटेड टू बी यू कैन एज एन एंटरप्रेन्योर यू कैन, नो इश्यू। यस, एवरीथिंग इज देयर। सर आई वाज सेइंग सर हम लोग पैसे कमा लेते हैं, ठीक है सर, तो हम लोग को मैनेज करना आना चाहिए, ठीक है ना, उसके बारे में बात नहीं। मुझे प्लीज मुझे सजेशंस आप लोग से नहीं सुनने, किसी क्वेश्चन है मेरे टॉक से रिलेटेड तो पूछिए। कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं यार, 300 लोग को मैं एड्रेस नहीं कर सकता हूं यहाँ पे 5 मिनट के अंदर। इफ यू हैव सडन क्वेश्चंस डाउट वो पूछिए, सजेशंस तो हम लोग लेते रहेंगे बाद में, 4 साल है ना अपने पास, ऐसा थोड़ी ना कि मैं आज के बाद तुम लोग को नहीं मिलूंगा। मैं हेलो सर, हम लोग सर हेलो बोलिए, तब से कैसे रिलेट करेंगे? हेलो हेलो सर, हाउ कैन वी हैंडल सोशल प्रेशर सर? एक करके कोई पूछे, सुबोध पहले पूछिए, सुबोध। सर हम लोग अपने कॉलेज करिकुलम को स्टार्टअप से कैसे कोरिलेट करेंगे? लोग कॉलेज में आइए, कॉलेज में स्टार्टअप सेल बना हुआ है हमारा, यहाँ पे प्रोफेसर कैलाश इंचार्ज हैं, उसमें बच्चे लोग काम कर रहे हैं, आप आइए अपना स्किल देखिए क्या कर रहे हैं, सीनियर्स लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग कोऑपरेट करेंगे, बहुत कुछ हो सकता है हमारे यहाँ, स्टार्टअप सेल है हमारे कॉलेज के अंदर, ठीक है? नेक्स्ट। थैंक यू सर।
सर आपने बोला भीड़ से बाहर रहना, कंट्रोल सोशल प्रेशर, हैंडल सोशल प्रेशर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक बोले कोई सर, हम पूछ रहे हैं ना सर, आप बोले कि कोई सिविल का है वो कंप्यूटर साइंस का भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट भी कर सकता है, तो वो हो सकता है ऐसा? क्यों, होता है ना, बिल्कुल होता है। वो कैसे होता है सर? नेट पे गूगल कीजिए, जो क्वेश्चन आपने मेरे से पूछा है, डू द गूगल, यू विल फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पर्सन हु आर डूइंग दैट। ऑनलाइन कोर्स कर सकते हैं ना, वैसे सब कुछ कर सकते हैं। करने का जज्बा हो तो बहुत कुछ कर सकते हो, यही कंक्लूसिव लाइन है। चलिए कोई बात, थैंक यू फॉर योर काइंड इंटरेक्शंस, आई एम नॉट टाइम। थैंक यू वेरी मच सर फॉर सच अ इंस्पायरिंग एंड मोटिवेशनल लेक्चर, एंड आई थिंक थ्रू दिस लेक्चर एवरीवन विल आस्क फ्रॉम हिमसेल्फ वन सेल्फ दैट व्हाई वी हैव जॉइंड इंजीनियरिंग, एंड आई थिंक वी विल वर्क ऑन दिस आल्सो। सो सच अ नाइस प्रेजेंटेशन, थैंक यू वेरी मच सर वंस अगेन। At last, I would like to thank BOG Chairman Dr. Janak Pandey sir, Principal Professor G.N. Sharma sir, Coordinator of this Student Induction Program, Dr. Deepak Kumar Ambath sir, all faculty members and all the students. Thank you very much for your kind cooperation, patience and presence. At these words, I would like to end the today's session and we will start the next session tomorrow 10:30 morning. Thank you very much.